ಮಂಜನ ಸಲಕೆಯ ಚಕ್ಷೂರ್ನ ಮಿಲಿತಂ ಯೇನ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಗುರವೇ ಗೌರಚಂದ್ರಾಯ ರಾಧಿಕಾಯ ಯೈಸ್ತದಾಲಯೇ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಾಯ ತದ್ಭಕ್ತಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ವಾಂಛಾಕಲ್ಪತರುಭ್ಯಶ್ಚ ಕೃಪಾ ಸಿಂಧುಭೈವ ಚ ಪತಿತಾನಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ವದನಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರೇಮ ಪ್ರದಾಯತೆ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ನಾಮ್ನೇ ಗೌರತುಷೇ ನಮಃ. ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಾ ಸಿಂಧು ದೀನಬಂಧೋ ಜಗತ್ಪತಿ ಗೋಪೇಶ ಗೋಪಿಕಾ ಕಂದ ಶ್ರೀರಾಧಕಾಂತ ನಮಸ್ತು ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಂಗೀ ರಾಧೇ ಬೃಂದಾವನೇಶ್ವರೀ ವೃಷಭಾನುಸುತದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ. ವೃಂದಾಯ ತುಳಸಿದೇವೈ ಪ್ರಿಯಾಯ ಕೇಶವಶ್ಚ ಚ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಿ ಪ್ರದಿದೇವಿ ಸತ್ಯವದೈ ನಮೋ ನಮಃ. ತಮಾದಿದೇವಂ ಕರುಣಾನಿಧಾನಂ ಕಮಾಲವರ್ಣಂ ಸುಹೃದಾವತಾರಂ ಅಪಾರ ಸಂಸಾರ ಸಮುದ್ರ ಸೇತುಂ ಭಜಾಮಿ ಭಾಗವತಂ ಸಂಗಮ್. ಜಂ ಪ್ರವಜಂತಮನುಪೇತಮಪೇತಕೃತಂ ದ್ವೈಪಾಯನ ವಿರಹಕಾತರ ಆಯುಭಾವಂ ಪುತ್ರೀತಿ ತನ್ಮಯತಯಾ ತರವೋಭಿನೇದುಂ ತಂ ಸರ್ವಭೂತಹೃದಯ ಮುನಿಮಾನ ನಾರಾಯಣ ನಮಸ್ಕೃತ ನರಂ ಚೈವ ನರೋತ್ತಮಂ ದೇವೀಂ ಸರಸ್ವತೀಂ ವ್ಯಾಸಂ ತತೋ ಜಯ ಮುದೀರಯೇತ್. ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶಿವ ಗೌರ್ಭಕ್ತವೃಂದ ಬೋಲೋ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ ರಾಮ ರಾಮ. ಬೋಲೋ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ ರಾಮ ಮರಿ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ರಿಲಾಭ್ರ ವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸದಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ಶ್ರೀರು ಸಿದ್ಧಾಂತಿ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಕಮಲಿನ ಅನಂತ ಕೋಟಿ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಧನವತ್ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ಮರಿ ಶಿಖ್ಯಾ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ರಿಲಾಭ್ರ ವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸದಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಸರಜಮೇ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣೆ ಕರ್ತಾ. ಉಪಸ್ಥಿತ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವ ಮಾತಾ ಪಿತಾ ಭಾಯಿ ಬಹನ್ ಸಭಿಗ ಮೇ ಯಥಾಯೋಗ್ಯ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ. ಗತಕಲ್ಲ ಹಮ್ಲೋ ಶ್ರವಣ ಕರ್ ರೇ ಥೆ ಚ ಭಗವಾನ್ ಕೃಷ್ಣ ಗೋಕುಲ ಮೇ ನಂದ ಕೆ ಲಾಲಾ ಹೋಕರ್ ಕೆ ಜನ್ಮ ಹುಯೇ. ಕೃಷ್ಣ ವೋ ಅಕೇಲೆ ಜನ್ಮ ನಹೀ ಹುಯೇ, ಸಾಥ್ ಸಾಥ್ ಮೇ ಶ್ರೀ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಭೀ ಆಯಿ ಹೈ. ಕ್ಯೂಂಕಿ ಶಕ್ತಿ ಕೆ ಬಗರ್ ಜೋ ಶಕ್ತಿ ಕೆ ಬಗರ್ ಜೋ ಶಕ್ತಿಮಾನ್ ಹೈ ವೋ ಅಧುರೇ ಹಾ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಬೋಲೆ ಶಕ್ತಿ ಶಕ್ತಿ ಪತೋರ್ ಅಭೇದ್. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಬೋಲೆ ಜೋ ರಾಧಾ ಸಾಪಿ ಕೃಷ್ಣ ಜಾ ರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣ ಏವ ಸಬ್ ಬೋಲೆ ಏಕ ಜ್ಯೋತಿ ದಿಧಾ ವಿರ್ಣ ರಾಧಾ ಮಾಧವ ಸ್ವರೂಪ. ಬೋಲೆ ಜೋ ರಾಧಾ ವಹಿ ಕೃಷ್ಣ, ಜೋ ಕೃಷ್ಣ ವಹಿ ರಾಧಾ. ಅಲ್ಲಿ ಏಕ ಹೀ ಕದ ಓ ದೋ ರೂಪ ಧಾರಣ ಕರಿಕೆ ಲೀಲಾ ರಸ ಆಸ್ವಾದನ ಕರ್ನಗಲಿಯೇ ಓ ದೋ ರೂಪ ಧಾರಣ ಕ್ಯಾ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಕಲ್ ಹಮ್ ಲೋಗನೆ ಶ್ರವಣ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಕೈಸೆ ಶ್ರೀ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಶ್ರೀ ರಾವಲ್ ಮೇ ಶ್ರೀ ವಿಶ್ವಭಾನ್ ಮಹಾರಾಜ ಕೆ ಲಾಡಲಿ ಲಾಲಿ ಬನ್ ಕರಿಕೆ ವಹಾಂ ಪರ್ ರಾಧಾ ಜೀ ಪ್ರಕಟ ಹುಯೇ ಹೈ. ಅಭೀ ಹಮ್ ಪಹಲೆ ಶ್ರವಣ ಕರ್ ರಹೇ ಥೆ ಕೃಷ್ಣ ಕೈಸೆ ಮಥುರಾ ಮೇ ಪ್ರಕಟ ಹುಯೇ
और गोकुल में कृष्ण कैसे नंद के लाला जसोदा दुलाला बनकर के गोकुल में पल्ले में झूलते हैं, उनके घर में कृष्ण जन्म होते हैं। इसलिए आप भागवत को डायरेक्ट रूप में साधारण रूप में पढ़ो, आप लगेगा कृष्ण तो मथुरा में, कृष्ण मथुरा ही प्रकट हो। लेकिन अगर हम वैष्णव का अनुगत में पढ़ते हैं, हमें क्या दिखेगा, जो कृष्ण मथुरा में तो अंश रूप में प्रकट हुए हैं, लेकिन पूर्ण रूप में जन्म कहाँ हुए हैं, बोले गोकुल में नंद के लाला बनकर के जन्म हुए हैं। इसलिए कहते नंद वो पांच भाई थे, पांच भाइयों में चार भाइयों का तो बेटे संतान है, लेकिन केवल नंद बाबा के कोई लाला नहीं। नंद बाबा बड़े चिंतित हैं, मेरे बाद में ये राज सिंहासन पर कौन बैठेगा, राज्य को देखेगा कौन। इसलिए श्री नंद बाबा बहुत कोशिश किए, जाग यज्ञ तपस्या दान उनने सब कुछ किए, घर में एक लाला का जन्म हो जाए, लेकिन उनके घर में लाला नहीं। एक दिन नंद और जसोदा एक रात वही दोनों बड़े सुंदर स्वप्न देखते हैं, बोले श्याम चंचल चारु दीर्घ नयना बालस्तवांकस्थल। दोनों एक रात को कब स्वप्न देखे, बोले एकदम ब्रह्म मुहूर्त में, जो स्वप्न एकदम सवेरे सवेरे देखते ना करी करी वो स्वप्न सही होता है। अगर एकदम सवेरे सवेरे कोई स्वप्न देख लो, इसलिए एकदम ब्रह्म मुहूर्त में दोनों स्वप्न देखे और उनका नींद खुलते ही नंद भगवान बोले जसोदे जसोदे रात को मैंने एक बड़ी प्यारी स्वप्न देखा। जसोदा बोले मैंने भी एक स्वप्न देखा, पहले आप अपना स्वप्न की बात बताओ, फिर तो मैं फिर अपना स्वप्न की बात बताऊंगी। बोले जसोदे मेरे को स्वप्न नहीं लगा सचमुच से, बोले क्या देखे, बोले तेरे गोद में एक श्याम सलोना सा एक सुंदर बालक स्तन पान कर रहा है, स्तन पान करते समय ये दोनों धार से दूध बहते हुए उसको कुर्ता भीग रहा था। मेरे को लगा नहीं जैसे स्वप्न, मेरे को लगा सचमुच से कोई लाला है। जसोदा बोले मेरी स्वप्न की बात भी सुन लो, बोले बता दे। बोले मैंने देखा एक सुंदर एक श्याम सलोना सा एक सुंदर बालक मेरे पीछे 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 आ, बोले भैया भैया मेरे को गोद मिले, भैया मेरे को दूध पिला दे। मेरे को लगा नहीं जैसे स्वप्न सचमुच से देखा कोई एक लाला मेरे पीछे पीछे आ रहा है। सचमुच से उसी दिन मैया जसोदा गर्भ धारण गई, पूरा ब्रज में हल्ला हो गया, नंद के लाला होने वाला, ब्रजवासी तो उदास हो गए थे, हमारा भविष्य में राजा कौन बनेगा। जब देखा जसोदा ने गर्भ धारण की, सारे ब्रजवासियों की आनंद की सीमा नहीं रहा, क्योंकि नंदस्तु आत्मद जाता लाद महामना। हाँ, इसलिए बड़े प्रसन्न हो गए, प्रसन्न होकर के सारे ब्रजवासी तो पूरा मैया की गर्भ धारण करते ही ब्रज में उत्सव प्रारंभ हो गया। जितने गोपियां थे सबके सब चौरासी चौरासी गज के लहंगा बना करके सुंदर चुनरी बना करके रखी, बोले भैया नंद के लाला भैया तो हम बधाई देने जाएंगे कहीं नहीं करके। और जितने गोप लोग थे बगल बंदी और धोती पगड़ी बना करके रखे, भैया हम इसको पहन करके जाएंगे। हाँ, अभी कृष्ण जन्म लेने वाले हैं। कहते आकाश में जब काला मेघ छा जाए ना, कहते चार ही व्यक्ति खुश हो जाते हैं, बोले काला मेघ, बोले कृष्ण काले मेघ, अभी कृष्ण जन्म होने वाले, बोले विशेषकर चार ही व्यक्ति खुश होते हैं। बोले कौन खुश होता है, बोले पहले तो किसान खुश होता है, क्यों, किसान ने खेती करता है, खेती करना है, अगर मेघ नहीं होगा तो क्या हो, खेती सब खत्म हो जाएगा। बोले यहाँ पर किसान कौन है, बोले पितामह ब्रह्मा जी। कौन सा किसान की, उन्होंने पृथ्वी को उन्होंने सृष्टि किया है, लेकिन कंस जरासंध और तरह तरह का दैत्य आकर के शिशुपाल दंत बकर खेती को नष्ट कर रहे हैं, लेकिन कृष्ण आकाश में कृष्ण रूप मेघ छा गया, बस यहाँ पितामह ब्रह्मा जी किसान है, बड़े खुश हो गए, भगवान अभी जन्म लेकर सब तुम्हारे लिए। बोले दूसरा व्यक्ति खुश होता है, बोले कौन, बोले स्वयं मोर खुश होता है, मोर कब नृत्य करता है, यहाँ मयूर है देखे थे वृंदावन में, इसलिए मयूर तब नाचता है जब आकाश में काला मेघ छा जाए, हाँ जब रिमझिम रिमझिम बारिश होने लग जाए, बस मोर अपना पंख खोल देता है और धीरे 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 करके नाचने लग जाता है मोर। कहते यहाँ पर मोर कौन है, बोले नीलकंठ श्री भोले बाबा।
हैं भोले बाबा बड़े खुश हो गए क्योंकि कृष्ण जब जन्म लेते स्वयं शंकर जी नंदग्राम रूप में जन्म हुए हैं नंदीश्वर महादेव रूप में नंदग्राम स्वयं शंकर जी कितने कठोर तपस्या किए कब भगवान आएंगे जब देखा कृष्ण आने वाले भोले बाबा के आनंद की सीमा नहीं रही हैं बड़े प्रसन्न हो गए तीसरा व्यक्ति कौन प्रसन्न हो गया चातक एक चिड़िया चकोरा कहते वो चिड़िया किसी नदी का नहीं तो किसी तालाब का पानी नहीं पीता है वो केवल पानी पिएगा स्वाधीन नक्षत्र का पानी जब आकाश से बारिश बरसाए तब वो पानी पीता है इसलिए वो चिड़िया हर समय बोलता है प्यासा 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 पानी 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 कहती ये कौन है बोले श्री नारद जी हैं ये भक्त रूपी चातक है हैं भक्त रूपी चातक है इसलिए कब भगवान जन्म लेकर के कब प्रभु मीठी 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 प्रभु कब लीला करेंगे प्रभु का लीला दर्शन होगा इसलिए हमारे गुरु जी रूप सनातन मठ में देखे एक दिन नारद जी देखने के लिए आए वो परम ब्रह्म कर रहा है क्या हमने देखा है वो कृष्ण स्वयं परम ब्रह्म अभी बालक रूप में आए आकर नारद जी देखा कन्हैया हाँ को मैया जसोदा थोड़ी देर पहले सुंदर उनको श्रृंगार करके बोले खेलो लेकिन कन्हैया थोड़ी देर में गए धूल में लोट पोट खा करके सारा श्रृंगार बिगाड़ करके आए आ करके बोले मैया मेरे को थोड़े गोद में ले बोले गंधा बचपाल अभी अभी तेरे को मैंने श्रृंगार करके इतने सुंदर श्रृंगार किया और अभी अभी सारे मिट्टी धूल में लोट पोट कर दिया तेरे गोद में नहीं लेता लेकिन कन्हैया बच्चे भैया मेरे एक बार गोद में ले लो भैया मेरे को दूध पिला दे भूख लग रहा है नारद बोले हे भगवान हाँ बोले शेष महेश गणेश दिनेश जाहि निरंतर गावे हाँ बड़े बड़े ऋषि मुनि जिसको ध्यान करते हैं लेकिन वो ध्यान में नहीं आते हैं लेकिन आज वो परम ब्रह्मा मैया की गोद में चढ़ने के लिए मचल रहे हैं लेकिन मैया आपसे गोद नहीं इसलिए कहते नंद किम अकरोत ब्रह्मण जसोदा च महाभागा बोले भैया ये नंद जसोदा ने ऐसे क्या लीला की है ऐसे क्या ऐसे उन्होंने पुण्य किया है कहते स्वयं परात परम परम ब्रह्म जिनका आंगन में क्या कर रहे हैं आंगन में खेल रहे हैं इन लोगों ने इसलिए कहते चातक कौन है बोले श्री नारद जी ये चातक है कब प्रभु की लीला होगा कब दर्शन होगा बोले चौदह व्यक्ति प्रसन्न होता है बोले कौन बोले दावा नल में दग्ध हाथी जब जंगल में आग लग जाए हाथी तो इधर उधर भागने लगते हैं क्योंकि वो आग सहज में बुझने वाला नहीं है लेकिन जब आकाश में काला मेघ छा जाए फिर तो कहीं अगर जोर से तेज बारिश हो तब तो जाकर कहीं वो बुझती है आग इतने में कर दी यहाँ पर दावा नल में दग्ध हाथी कौन है बोले जितने इंद्र चंद्र वायु वरुण जितने सारे देवता है हाँ? ये सब के सब दैत्यों का उत्पाद से ये सब के सब दुखी है इसलिए अभी भगवान कृष्ण जन्म लेंगे सब के सब बड़े प्रसन्न बड़े खुश हुए नंद के लाला होने वाला है इतने में मैया जसोदा नंद बाबा का एक बहन थी जिसका नाम थी सुनंदा मैया जसोदा गर्भवती भाभी गर्भवती घर का काम काज कौन करेगा इसलिए नंदा बाबा का बहन ही आकर के ये घर के काम काज वही देख रही थी इतने में रात को सबके सब लग रहा है जैसे आज रात को ही लाला हो जाएगा बुधवार रोहिणी नक्षत्र अष्टमी का रात भादो की महीना लग रहा है जैसे आज रात को ही लाला जन्म हो जाने वाले हैं बोले भैया पता कैसे चलेगा बोले ड्यूटी लगा दो हाँ लेकिन जिसको 10 से 12 बजे तक ड्यूटी लगाए जो घुमाया आया सबके सब घुमा दी कब श्री वसुदेव महाराज मथुरा से कृष्ण को लाए और जसोदा ने दो बच्चा जन्म लिया था पहले कृष्णा उसको बाद में जो घुमाया इसलिए कहते जब मैया जसोदा गर्भवती थी अभी तो मशीन निकल गया अभी पेट में मशीन धरा करके बोल देते भैया बेटा होगा ना बेटी होगा पहले पता चल जाता है पहले मशीन कुछ नहीं था लेकिन पहले जो बड़ी बड़ी गोपियां होती थी ना उनका बड़े एक्सपीरियंस होता था वो बड़े बड़े साइंटिस्ट थे ये बड़ी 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 गोपियां बड़ी बड़ी जो गोपियां होती थी वो कुछ लक्षण देख करके पहले से उनको पता चल जाता था बेटा होगा ना बेटी होगी एक गोपी बूढ़ी गोपी बोली बोले जसोदे लगता है तेरे गर्भ में लाला होने वाला बोले भैया तेरे को पता कैसे चला है बोले
बोले तेरे जो होठ है ना पीली पीली लग रहा है इससे पता चलता है, देखो अगर पीली पीली लगते पता चल गया घर में बेटा होने वाला। एक बड़ी बड़ी गोपी बोली, अरे क्यों गोपी जसोदे तेरे कुमारी पड़े में कोई जुड़वा किलत नहीं खाई। बोले क्यों? बोले लगता है तेरे पेट में दो बच्चे आ गए। सचमुच से कृष्ण और जोग माया उनके पेट में ये दो बच्चे थे, ये दो बच्चे थे उन गर्भ में। कद माता उन गर्भ में जो बच्चे हुए क्या होता है, मुंह बड़ा चटपटी खाने का इच्छा करता, खट्टा मिर्च नमकीन ये सब चीज खाने की इच्छा करता है। लेकिन मैया तो बड़ी जितेंद्रिय है, जसोदा है, लेकिन जसोदा होने पर भी उनके मन में बोले मेरे को खीर खाने की इच्छा कर रही है। तो उन्होंने एकदम गैया दूध में मिश्री डाल करके घी डाल करके बड़े सुंदर खीर बनवाए और ठाकुर जी को भोग लगाए और मैया जसोदा को उन्होंने खीर खिलवाए। अभी लगता है इस रात में ही बच्चा जन्म होने वाला है। कहते कृष्णा मथुरा में जो कृष्णा जन्म हुए वो जन्म नहीं हुए प्रकट हुए हैं। प्रकट हुए चतुर्भुज को लेकर के जन्म कहते हैं। किसको जन्म कहते हैं? जब एक मैया का पेट से बच्चा स्वाभाविक रूप में जन्म होता है और नाड़ी को साथ में जुड़ा हुआ होता है, नाड़ी छेदन होता है। लेकिन मथुरा में कुछ नहीं हुआ, कृष्ण पहले चतुर्भुज रूप में दर्शन दिया, झट उन्होंने छोटा बालक बन गए, इसलिए जन्म नहीं वो प्रकट हुए हैं। लेकिन इसलिए गुरुदेव कहते हैं कोई भी ब्रजवासी कभी नहीं बोलेगा कृष्णा मथुरा के जसोदा देवकी के बेटा है। बोले क्यों? तब जो बड़ी बड़ी माताएं हैं जब माता के गर्भ से बच्चा जन्म लेता है और नाड़ी काटते हैं और नियम है नाड़ी छेदन से पहले जो दान की जाती है वो दान को अक्षय दान बताया गया, सर्वश्रेष्ठ नाड़ी कटने से पहले जो दान दे दे। इसलिए कृष्ण का नाड़ी कटने से पहले नंद बाबा ने 20 लाख गैया देने का उन्होंने संकल्प कर लिया। 7 तिल, 7 तिल का पर्वत दान उन्होंने करने का उन्होंने संकल्प किया। बोले तिल दान बहुत बड़ा दान, इसलिए भारत में मकर संक्रांति को खूब तिल दान करते हैं, तिल दान की विशेष महत्व है। इसलिए उन्होंने ये सब उन्होंने संकल्प किया है, इसलिए कोई भी ब्रजवास नहीं बोले। इसलिए शंकर जी कह रहे पार्वती, बोले पार्वती मैंने देखा। बोले क्या देखा? बोले जसोदा नंद पत्नी च सुसुवाते समम तदा गोकुलाख पुमान कन्या सांबिका मथुराम गता। ये शंकर जी पार्वती को रुद्र जामल ग्रंथ में बताए। बोले जसोदा नंद पत्नी च सुसुवाते समम तदा, बोले जसोदा के एक साथ में दो बच्चे हुए, पहले कृष्ण हुए उसके बाद में जोग माया हुआ। और कहते सांबिका उनका छोटी बड़ी अंबिका मथुराम गता, वो मथुरा में ले गए। और बलमत वसुदेव महाराज जो कृष्ण लाए थे, कहते गोकुल में जो कृष्ण जन्म लिए, कहते पूर्ण कृष्ण मथुरा का कृष्ण अंश और पर्ण पूर्ण कृष्ण को अंश कृष्ण ने मिला लिया। इसलिए ये बात किसको पता नहीं चला। मैया जसोदा को थोड़ी सी मीठी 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 जैसे उनको दर्द हुई, लेकिन मैया जसोदा तो एकदम बेहोश होकर पड़ी हुई, कब आए कब बदला बदला कर ले गए पता ही नहीं चला। सबरे हो गया तो नंद बाबा का जो बहनी सुनता थी, बोले भैया सबके सब सोए पड़े हुए, भैया भाभी का क्या हालत है, बच्चा होने वाला था आज रात को, सबके सब जोग माया सुला दिया। वो जा करके देखा दरवाजा खोल करके एक श्याम सलोना सुंदर एक बालक भैया की गोद में किलकारी मारते हुए खेल रहा है। अभी सुनंदा बोल रही है भैया पहला ये खबर नंद भैया को देनी चाहिए, अरे नवला की हार मुझे मिलेगी क्योंकि राजा के है ना बहन है, इसलिए नवला का हार मिलेगा। लेकिन वो नंद बाबा है कहाँ, ढूंढो। ढूंढने के लिए निकले, देखा तो नंद बाबा तो बड़े बूढ़ों के बीच में बैठ करके माला सटका रहे, और माला तो जब हो ही नहीं रहा था। बोले छोरा कब आएगा, छोरा कब आएगा, लाला कब होगा, लाला कब होगा, घर में यही सोच रहे थे। इतने में सुनंद आकर के बोल दिया, बोले भैया कमाल है, गए है, आश्चर्य हो गया है। नंद बाबा सुनंद छलांग लगा दिए, बोले बहन बताओ कहा भयो है, बता दे घर में क्या हुआ तो बता दे। बोले पहले ये तो बता मेरे को मिलेगा क्या। ले ट्रेजरी का सारे चाबी काटी तू ले, ले जो कुछ लेना तू ले लेना सब कुछ। बोले लेकिन बता दे घर में मेरा क्या हुआ है। बोले बाबा तेरे घर में भैया तेरे घर में लाला भयो है, हाँ तेरे घर में लाला हुआ है। बोले श्री नंद के लाला की
बोले श्री जसोदा दुलाला की जय। फिर तो नंद बाबा की आनंद की सीमा नहीं रही। पहले भैया बड़े दिनों में ये साधुओं को ब्राह्मणों को कृपा से मेरे को एक लाला मिला है। पहले घर में आए, पहले ब्राह्मणों को बुलाओ, साधुओं को बुलाओ, उनकी कृपा से लाला मिला। पहले ये स्वस्ति वाचन करके मेरे लाला को आशीर्वाद दे। ब्राह्मण लोग आए, स्वस्ति वाचन पढ़े, बोले ओम स्वस्ति न गोविंद, स्वस्ति न वासुदेव विष्णुर दधातु, स्वस्ति स्वस्ति सुमंगल केशव, महान श्री कृष्ण सचिदानंद घन, सर्वेश्वरेश्वर दधातु। बड़े सुंदर स्वस्ति वाचन पढ़ करके माधव माधव वाची माधव माधव हृदय स्मरन्ति साधव सर्वे सर्वकार्य सुमाधव, लाभस्ते सांग जयस्ते सांग कुतस्ते सांग पराभव, जय सांग इंदिवरस्याम हृदयस्तो जनार्दन। आशीर्वाद। बोले बेटा जुग जुग जिंदे रहो, खूब राजा बनकर खूब राज्य पालन करो। हाँ, इसलिए पिता माता खूब नाम कर आशीर्वाद सब दी। नंद बाबा बड़े खुश होकर खूब दान दक्षिणा उन्होंने किया है। इसलिए अभी बोले जाओ पूरा ब्रज में ढिंडरा पिटवा दो, नंद के लाला भाई सबके सब बधाई लेकर के आए। और सुनते ही जितने गोपियां सोलह श्रृंगार धारण करते हुए प्यार से लेकर सिर तक और मटकी में दूध दही मक्खन लेकर के सबके सब सर धज करके आए। बोले गोप्य समिष्ट मणि को डलनीष्कंठ, पीताम भरा चुत मलवाल्य वर्षा। तो गोपियां कानों में बड़ी कुंडल, बड़ी बड़ी कुंडल बनी हुई थी। हाँ, जब चल रही थी कुंडल जोर जोर से हिल रहा था, कुंडल बोल रहा था मानो बोले गोपी तू पहुंचने से पहले हमें छोड़ दो, पहले मैं जाकर के नंद बाबा को पहले में बधाई दो। हाँ, गोपियां जो अपना श्रृंगार करके रखी थी चोटी में, सुंदर सुंदर फूलों की माला, एक एक फूल गिरते हुए जा रहा था, कहाँ पर गिर रहा था बोले गोपियों को चरण में। मानो ये पुष्प ये बता रहा था जो लोग नंद के लाला के उत्सव में बधाई देने जा रहे हैं उनके चरण की, हमें वंदना करनी चाहिए। बोले अगर हम चोटी में रहेंगे तो गोपियाँ क्या करेगी, खोल कर गंगा जमुना में बहा देगी। लेकिन अगर ब्रज रज में अगर हम मिल जाएंगे, कृष्ण जब थोड़ी सी बड़े होंगे, ब्रज की गली गली में ठुमुक ठुमुक कर कृष्ण चलेंगे, कृष्ण का चरण का स्पर्श हमें मिलेगा। हाँ, सब के सब गा रहे थे। हाँ, नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल। अभी नंद महोत्सव होने वाला, सबके सब आ गए, लेकिन अभी वृषभ महाराज कृतिका सुंदर नहीं आए। ये ब्रज के दो राजा है, अभी ये आ जाए फिर तो आरंभ होगा उत्सव। देखते देखते श्री कृतिका सुंदरी नंद बाबा बड़े सुंदर सज धज करके कृतिका एक मटके में दूध, एक में दही, एक में घी, एक में मिश्री मक्खन लेकर के तीन चार मटके में सिर पर रख करके आई। जब अंदर में आई इतने में एक गोप ने क्या किया, लिया उठाया डंडा और मटकी को मारे। मटकी को मारते ही मटकी तो फूट गई और वो दूध दही में पूरा के पूरा उसने स्नान कर ली। फिर तो एक दधी का दी, इसको मंगलवाची बताएं, दही में हल्दी मिला करके और उसमें घी मिला देते हैं, मिला करके एक दूसरे को ऊपर में लगाते हैं, इसको मंगलवाची इसको बताया गया। कहते इतने दूध दही लाए तो वह किचड़ किचड़ हो गया, और किचड़ किचड़ हो गया तो प्यार स्लिप कर रहा था, एक दूसरे को प्यार पकड़ ले, वो तीसरे को प्यार पकड़ रहे, वो गिर रहा है, वो उसको पर गिर रहा है। हाँ, खूब आनंद ले रहे थे और नंद बाबा सब सब गा रहे थे नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। और मक्खन की ढेले को ढेले ले लो अगर एक दूसरे को फेंक रहे हैं। हाँ, एक दूसरे को पर मक्खन के ढेले के ढेले फेंक रहे। एक 100 साल की एक बुढ़िया आई थी देखने के लिए, वो ऐसे देख रही थी भैया बड़े जोर से नंद उत्सव हो रहा है। एक गोप ने किया गया एक मक्खन का ढेला उठाया और वो बुढ़िया एक मुंह ऐसे खोल करके देख रही थी, दांत तो एक था नहीं, मक्खन का डेला और मुंह में मारे, मारते ही सीधा मुंह में लगते ही ना मक्खन का डेला वो अंदर में सीधा सटक गया। वो बुढ़िया बोली भैया नंदो उत्सव में कोई भूखे नहीं रहते हैं, सबको सब कुछ मिलता है। इसलिए सबके सब बड़े खुश हो रहे थे।
अरे नंदबाबा का जो आंगन राजा है ना बहुत बड़ा उनका आंगन है, इतने इतने दूध दही मक्खन लाए हुए थे, पूरा आंगन आंगन भरा हुआ था, लग रहा था मानो जैसे कोई खीर समुद्र कहीं प्रकट हो गया। नंद बाबा मटक मटक कर देख रहे थे, सबके सब ब्रजवासी खा रहे। उपानंद ने कहा नंद बड़े दिनों में तेरे घर में भी छोरा भयो लाला हुआ है, अरे कम से कम तू तो नाच ले, सबके सब नाच रहे हैं और तू यहाँ बैठ बैठ कर देख रहा है, तू भी तो नाच ले अपना बेटा का उत्सव में। इतने में क्या किया नंद, नंद गांव के और श्री बरसाना के जो गोप थे ना, नंद बाबा को पकड़ कर जोर में ले, बोले वाह बाबा नाचो यहाँ पर, सबके सब नाच रहे तो बटक बटक देख रहे हो, नाच ले। तब यहाँ पर हमारे कवि कर्णपुर बड़े सुंदर उन्होंने वर्णना किया है, उन्होंने वर्णना करते हैं जैसे देवता दैत्य मिलकर के समुद्र मंथन किया, कौन सा समुद्र, कभी ये नमकीन समुद्र का मंथन किया। हाँ अभी मंथन किसने किया था, बोले देवता दैत्य, ये जो देवता ये रजोगुणी और दैत्य तमोगुणी, तमोगुणी और रजोगुणी मिलकर मंथन किया। और यहाँ पर नंद बाबा देखने में कैसे बड़े लंबे चौड़े अपूर्व सुंदर देखने में और एकदम गौरव वर्ण के सोने जैसे अद्भुत उनका रूप है। जब उनको पकड़ करके खीर समुद्र का जैसे लग रहा था, उसको बीच में ले आए, लग रहा था मानो मंदराचल पर्वत अभी दो बार अभी खीर समुद्र मंथन होने जाएगा। बोले यहाँ पर नंद बाबा कमर में जो फेटा बांध कर रखे थे कमर में, हाँ एक तरफ में नंदगांव के गोप, दूसरे तरफ में बरसाना का गोप पकड़ ली। कहते नंदगांव के गोप कौन है, बोले ये सबके सब दोनों निर्गुण है, ये माया से अतीत है, भगवान का परिकर है। कहते वो जो नमकीन जो समुद्र मंथन से सबसे पहले निकला 20, जिसको भोले बाबा पान करके नीलकंठ उन्होंने नाम धारण किया है। हाँ लेकिन यहाँ पर जो समुद्र मंथन होने जा रहे हैं, बोले नंदस्तु आत्म जाता लाद महामना, बोले यहाँ पर तो स्वयं परम ब्रह्म आनंद कंद कृष्ण स्वयं यहाँ पर पहले जन्म लेंगे। हाँ स्वयं जन्म लिए, कहते वहां पर कहते जब समुद्र मंथन से कितना रत्न निकला था, बोले 14 रत्न निकला था। हाँ समुद्र मंथन से, बोले यहाँ पर बोले रमा क्रीडन अभूत निरप नंद बाबा इतने धन दौलत लुटाए, इतने जिसको देख देख कर कुबेर तक भी इसका लज्जित हो गया, बोले भगवान मेरे को झूठ मूठ का कुबेर बना दिया, अरे नंद बाबा इतने धन दौलत लुटा रहे हैं मेरे पास में भी इतना नहीं, इसलिए इतने लुटाए। इसलिए कहते यहाँ पर नंद बाबा 20 लाख गैया दान दिए, जिसको सिंह को सोने में मढ़वा करके, कुर को चांदी में मढ़वा करके, बड़े सुंदर मखमल कपड़े को ढक कर उन्होंने इतने उन्होंने गया को उन्होंने दान दिया। हाँ इसलिए कभी यहाँ पर कल हम तरह तरह से श्रवण कर रहे थे, अभी नंद बाबा जो जितने मांग रहे हैं नंद बाबा उससे डबल डबल दे रहे हैं। और एक होता है नंदी, हाँ नंदी सुत माघद नंदी, ये तीन व्यक्ति होते हैं। कहते सुत किसे कहते हैं, बोले सुत उसे कहते हैं जो कि वंशावलियों को जो गुणगान करता है, तुम्हारी वंश में कौन कौन आए हैं, कौन कौन राजा आए, कितने बड़े बड़े दानी हैं, उसको कहते सुत। कहते मागध किसे कहते हैं, मागध कहते हैं जो कि उपस्थित जो विषय है, उपस्थित विषय को जो वर्णना कर रहा है कैसे कैसे क्या क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। हाँ इसलिए बंदी कहते हैं जो सुंदर सुंदर पद को बना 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 करके सुंदर सुंदर पद को जो गान करते हैं। अभी अभी सूत आया, बोले नंद बाबा कुछ दान दे तेरे से भयो सूत, तू कुछ कर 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 तू थे। हाँ तेरे घर में बेटा बेटा हुआ है, कुछ दान दे। हाँ इतने में नंद बाबा बड़े सुंदर साल लेकर के उसको उड़वा दिया। हाँ इतने में मागध आया, मागध आकर के नंद बाबा बोले तेरे भाई सूत तू कुछ कर कर तू, नहीं तो नंद बाबा बोले तू भी तू उसकी दान दे मुझे, बोले तेरे को क्या चाहिए, बोले मेरे घरवाली को साड़ी चाहिए, मेरे घरवाली ने बोले मेरे लिए बढ़िया साड़ी लाना। नंद बाबा बड़ी सुंदर साड़ी ला करके उनको प्रदान करता है। अभी बंदी आया, बंदी साथ में एक छोटा बच्चे को लेकर आया था, वो छोटा बच्चा बंदी कहते जो सुंदर सुंदर पद को जोड़ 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 कर सुंदर कर पद सुनाए।
उनका जो छोटा बच्चा था बोले नंद बाबा मैं कुछ तुक बंदी सुना, मतलब शब्दों को बना बना कर सुना, बोले बता दे। वाह सुनो ने इतने सुंदर बंदी सुनाए, हाँ इसलिए तेरा भय है सो तो कुछ कर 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 तो पहले बगल बंदी मिट जाए तेरे गंदी खाए सकर गंदी। उन्होंने हम ऐसे ऐसे सुंदर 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 बना बना कर बोले। नंद बाबा बोले भैया इतना छोटा सा बच्चा इतने सुंदर पद बना कर बोलता है। नंद बाबा बोले भैया लगता है ये बड़ा बनकर बहुत बड़ा कवि बनने वाला, मेरे से ये बच्चा का लिखाई पढ़ाई का जितना जीवन का लिखाई पढ़ाई का जितने पैसा मेरे से तू ले लेना। हाँ इसलिए नंद बाबा को जो जितने मांग रहे थे नंद बाबा डबल डबल दान कर रहे थे और सबके सब वहां पर गा रहे हैं नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल। लेकिन सबके सब तो गा रहे थे लेकिन बेचारी रोहिणी बड़ी दुखी होकर बैठी हुई। बोले क्यों? बोले जो रोहिणी वो प्रसिद्ध भत्रिका। बोले प्रसिद्ध भत्रिका मतलब क्या? प्रसिद्ध भत्रिका मतलब है जिसका पति दूर देश में हो और जेल में हो। हाँ वो स्त्री कभी सभी को सामने नाच नहीं सकती। बोले पति कौन? बोले वसुदेव महाराज। बोले कहाँ? बोले मथुरा में कंस के कारागार में वसुदेव महाराज, हाँ बंदीशाला में। फिर वो रोहिणी नाचे कैसे सबके सामने, इसलिए वो दुखी अगर बैठती थी। और उसका एक बेटा है इसे बलदेव प्रभु, वो जन्म से फिर आंख बंद करके बैठे। बोले जब पहला बार देखो तो कृष्ण को ही पहले देखो, उसके बाद में किसको देखूंगा। इसलिए नंद बाबा गए, बोले रोहिणी तू यहाँ क्या कर रही हो? घर में तुम दोनों ही स्त्री हो, हाँ कितने ब्रज के गोपियां घर में आई है। जसोदा तो अभी बच्चे को जन्म दी, वो तो कुछ काम कर ही नहीं सकती। अभी तुम दूसरे हो, अभी घर का कामकाज कौन देखेगा? अभी तुम्हें तो देखना पड़ेगा। हाँ मुझे पता है तुम प्रसिद्ध भत्रिका हो, अरे कम से कम आ करके मेरे बच्चों को तो आशीर्वाद दे करके जा। इतने में रोहिणी श्री बलदेव प्रभु को लेकर के आ करके कृष्ण जिस बिस्तरा के ऊपर लेट हुए थे उसमें उन्होंने बलदेव प्रभु को लेटा दिया। लेटा देते ही जब देखा कन्हैया को सामने में आ गया श्री बलदेव प्रभु तो झट आंख खोल दी। हाँ आंख खोल करके सर्वप्रथम उन्होंने कृष्ण को दर्शन किया। रोहिणी तो थोड़ी सी दुखी थी, हाँ लेकिन जब देखा बेटा ने आंख खोल दिया रोहिणी भी आनंद में वो भी रह नहीं पाई, वो भी ठुमक ठुमक लगा करके वो भी गोपियों के साथ में नाचने लग गई। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं बोले रोहिणी च महाभागा सर्वो लोके न बंदिता। बोले रोहिणी सबसे बड़ी भाग्यवती। बोले क्यों? क्यों कृष्ण तो मथुरा में प्रकट हुए लेकिन आनंद कोई नहीं ले पाए। हाँ उत्सव कहाँ हो रहा है? हो रहा है गोकुल में। केवल मथुरा के केवल एक व्यक्ति केवल गोकुल में वो आनंद जन्म उत्सव को ले रहा है। बोले कौन है? बोले रोहिणी। इसलिए रोहिणी बोले रोहिणी च महाभागा ये सबसे बड़ी भाग्यवती है। अश्वक्त गालो बधाई गालो जल्दी जल्दी। अभी सारे ब्रजवासी नाच रहे हैं कूद रहे हैं गा रहे हैं कन्हैया ने गोकुल में कन्हैया जन्म लिया है। बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। बोले श्री नंद के लाला की जय। बोले श्री जसोदा दुलाला की जय। जय श्री राधे। नंद खग छाई गे बहार जन्म लियो कान्हा ने। नंद खग छाई गे बहार जन्म लियो कान्हा ने। नंद खग छाई गे बहार जन्म लियो कान्हा ने। जन्म लियो कान्हा ने। जन्म लियो कान्हा ने। जन्म लियो जन्म लियो कान्हा ने। लीनो न जगिया उतार
जनम लियो काना ने ओ नंद घग छाई रे बहा जनम लियो काना ने ओ नंद घग छाई रे बहा जनम लियो काना ने अगे चांदी के पलने में सोए नंद लाला मैया यशोदा के प्रेम से झाला चांदी के पलने में सोए नंद लाला मैया यशोदा के प्रेम से झाला अगे चांदी के पलने में सोए नंद लाला मैया यशोदा के प्रेम से झाला चांदी के पलने में सोए नंद लाला मैया यशोदा जन्म लियो काना ने लाला को देखे बार बार जन्म लियो काना ने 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 ओ नंद घर जाइए जन्म लियो काना ने जन्म लियो काना ने ओ माट गए नंद बाबा बधाई गोकुल में आज खुशियाँ है छाई माट गए नंद बाबा बधाई गोकुल में आज खुशियाँ है ओ बात गए नंद बाबा बधाई गोकुल में आज खुशियाँ है छाई पार गए नंद बाबा बधाई गोकुल में आज ओ नंद बाबा को खुशियाँ पार नंद बाबा को खुशियाँ पार ओ नंद बाबा को खुशियाँ पार जन्म लियो काना ने ओ नंद बाबा को खुशियाँ पार जन्म लियो काना ने ओ नंद घर जाइए बहार जन्म लियो काना ने सब है कान्हा के दर्श कमारा लागे प्यारा कंद का दुलारा सब है कान्हा के दर्श कमारा लागे प्यारा कंद का दुलारा वो दर्शन को आए नगना दर्शन को आए नगना जन्म हाथी गोरा पाल की हो जाए कन्हैया लाल की हो
रखे गोपाल की नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की आज बधाई है गोकुल में आज बधाई है गोकुल में आज बधाई है गोकुल में नंदलाल ने नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल हो जन्म लियो है नंदलाल हो जन्म लियो है आज बधाई हो है गोकुल में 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 नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल ने जन्म लियो है आज बधाई है गोकुल में आज बधाई है गोकुल में आज बधाई हो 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 है गोकुल में नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल ने जन्म लियो है नंदलाल ने जन्म लियो है हाथी घोड़ा पालकी जय कन्हैया लाल की हाथी घोड़ा पालकी जय कन्हैया लाल की ओ हाथी घोड़ा पालकी जय कन्हैया लाल की ओ हाथी घोड़ा पालकी जय कन्हैया लाल की ओ नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की ओ नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की ओ नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की ओ नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की ओ नंद के आनंद भयो वृंदावन बिहारी लाल की जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे श्याम हरे कृष्णा सर्वप्रथम भगवान कृष्ण उन्होंने पुतना को वध किया है हाँ अपने पहले बहुत पुतना की कथा सुनी भगवान सर्वप्रथम पुतना को क्यों वध किया कहते पुत मतलब होता है पवित्र ना मतलब नहीं कहते जो अपवित्र है जो अविद्या जो पाप है इसलिए भगवान ने शिक्षा दिया अगर अपना हृदय में कोई भगवान को बैठाना अगर कोई चाहते हैं पहले वो पुतना को वध करे फिर ठाकुर जी हमारा दिल में फिर ठाकुर जी जाकर के बैठेंगे इसलिए वो पुतना को मारे उसको बाद में फिर भगवान जब धीरे धीरे कृष्ण छह महीना में उन्होंने छह दिन में उन्होंने पुतना को मारे बोले छह दिन में पुतना को क्यों मारे क्या कारण था बोले कारण था जब कृष्ण गोकुल में जन्म हुए अभी कृष्ण को एक बार जो देखे एकदम प्रेम में मुक्त हो जाए हाँ पहले पहले नियम था बच्चा जब जन्म होता है वो कम से कम जो अशुचि माना जाती है कहीं कहीं तो 21 दिन तक घर से कोई नहीं निकालते कहीं कहीं पर एक महीना तक बच्चे को घर से नहीं निकालते उसको अपवित्र मानी जाती है अभी ब्रज में गली गलियों में घर घर में कृष्ण की महिमा को गूंज रहा है जो देखता है बोले भैया है तो कारो है लेकिन दुनिया को आलो करने वाले क्या अद्भुत बालक है लेकिन घर में सब घुस नहीं सकते कुछ तो महिला है उसकी पुरुष तो घुस नहीं सकते घर में अभी ब्रजवासियों को सभी को मन में इच्छा है क्या हम भी कन्हैया को कैसे देखे हम भी कन्हैया को कैसे देखे क्योंकि वो लोग साधारण नहीं सब ब्रजवासी अभी कृष्ण भक्त वत्सल है भगवान सोच रहे हैं सब ब्रजवासियों को मन में इच्छा है मैं कन्या दर्शन कैसे करें लेकिन अभी तो एक महीना तक मैया घर से निकाली नहीं फिर तो मैं ब्रजवासी को दर्शन कैसे दूं उन्होंने ऐसे किया उन्होंने पुतना को बुला लाया वाह पुतना स्त्री है ना सीधा घर में घुस गई घुस करके मैया को पलना में कन्या को झूला रही थी और रोहिणी वहां पर बैठी हुई थी गा रही थी जियो श्याम लाला जियो श्याम लाला दिल तेरी पगड़ी रंग काला
पियो श्याम लाला पियो श्याम लाला पिले तेरी पगड़ी रंग काला गोकुल में आयो नंद लाला गोकुल में आयो नंद लाला मेरो गोपाला मेरो गोपाला गोपियों से बड़े गया गोपाला गोपियों से बड़े गया गोपाला पियो श्याम लाला पियो सीधा उसने गोद में उठा लिया और कृष्ण को ले करके हाँ बोले भैया इतने सुंदर लाला को थोड़ी पल नाम झुला के उसको तो गोद में लेकर के उसको प्यार करनी चाहिए। और इतने में कृष्ण को जहर पिलाने लगी, इतने में भगवान जहर की आप किए गए भगवान उसको प्राण को शोषण करने लगी। उसने छुड़ाने के लिए कोशिश की लेकिन छुड़ा ही नहीं सकी। यहाँ पर सिखा दिया कृष्ण देखो 6 दिन का बालक है लेकिन भगवान के होठ में इतने शक्ति भगवान की पुतना 10,000 हाथी का ताकत नहीं कर पाए। उन्हें पूरा घर से निकाल कर बाहर ले गई। जब बाहर ले गई सभी ब्रजवासी एकत्रित हो गए, एकत्रित होकर सबने सब कृष्ण दर्शन हो गया क्योंकि 1 महीना तक दर्शन नहीं होता। बस 6 दिन में ही कृष्ण दर्शन प्रभु ने सबको दे दिया। इसलिए भगवान सर्वप्रथम पुतना को मार कर सिखाए, हृदय से पहले पुतना को हटाओ, ये राक्षसी को हटाओ, काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य यही अविद्या है यही। उसके बाद में कृष्ण अरे भोले बाबा आते हैं। जब उनको पता चला भगवान कृष्ण गोकुल में जन्म हुए, शंकर जी सोचा भगवान का सब लीला देखा लेकिन वो भगवान होते हुए भी विश्व ब्रह्मांड के हाथ पकड़ा करके जो चलाते हैं, आज मैया जसोदा अंगुली पकड़वा कर उनको चला रही है, विश्व ब्रह्मांड को जो खिलाते हैं आज मैया जसोदा उनका स्तन पान कराती है, कन्हैया बोल नहीं पाते जब मैया कन्हैया रोते हैं अरे मैया उन्हें स्तन पिलाती। शंकर जी स्वयं हाँ सुंदर श्रृंगार करके आए, मैया जसोदा शंकर जी को दर्शन नहीं कराया तो शंकर जी ध्यान लगाए, कृष्ण जोर जोर से रोने लग गए। फिर तो बड़े कष्ट से मैया जसोदा श्री भोले बाबा को दर्शन दिलाए, दर्शन देते कृष्ण का रोना बंद हो गया। रोना बंद होते ही मैया ने सीखा अभी तक तो लाला रो रहा था लेकिन ये बाबा को दर्शन कराते ही बंद हो गया, जरूर ये लाला कुछ जानता है, ये बाबा कुछ जानता है। बोले बाबा फिर कोई जादू टोना आता है? बोले बढ़िया जादू टोना आता है। बोले बताओ मेरे लाला को बड़े जल्दी नजर लग जाता है, कोई दवा हुआ है? बोले बढ़िया दवा। बोले बता दो। बोले जब तेरे लाला को स्नान कराते हो मैं यहीं रहूंगा कहीं नहीं जाऊंगा, उसका जो चरणा मिलता है ला करके मेरे सिर पर लगा। बोले बाबा सो कर लूंगा। और बता दे बोले अगर तुम लाला को खाने का बाद जो पतल में जो बच जाएगा उसको मिला करके मेरे को दे देना। कभी तेरे लाला को ऊपर नजर नहीं लगना, कभी 5,000 साल पहले का बाद है।
अभी नंदगांव में जाओ, जब भगवान को स्नान कराया गया था वो चरणामृत ला करके शंकर जी को सिर पर डालते हैं। जब भगवान को भोग लगेगा ये भोग डायरेक्ट शंकर जी को पास में आएगा, अरे सारा दुनिया को देते हैं। यहाँ सिखा देते हैं कभी भी कोई चीज हमें शंकर जी को डायरेक्ट कोई चीज हमें भोग नहीं लगानी चाहिए। कोई चीज हनुमान जी को कोई कोई क्या करते, लड्डू लेकर हनुमान को मुंह में ठोस देते, लिखा क्या हनुमान की भूखे थोड़ी लड्डू खा लेंगे। हनुमान जी राम के एकांत भक्त हैं, पहले प्रभु राम भोजन करेंगे, उसके बाद में माता जानकी भोजन करेगी, उसके बाद में लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न भोजन करेंगे, लास्ट में हनुमान जी सभी का प्रसाद पाते हैं, क्योंकि ये सबका सेवक है। देखना राम दरबार में हनुमान जी कहाँ बैठे हैं, प्रभु का चरण में हाथ जोड़ करके बैठे हैं। हनुमान जी कौन है, बोले स्वयं शंकर जी है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, रुद्र देहत जी नह बस बानर भये हनुमान। शंकर जी जब देखा ये रुद्र शरीर से मैं भगवान की सेवा नहीं कर सकता हूँ, इसलिए रुद्र देहत जी नह बस बानर भये हनुमान। शंकर जी स्वयं ये हनुमान बन करके भगवान की सेवकाई कर रहे राम, इसलिए इसलिए पहले शंकर जी को भी कोई चीज भोग नहीं लगानी चाहिए। पहले भोग लगाओ भगवान कृष्ण को हो, राम को हो, पर वो प्रसाद शंकर जी को दो। इसलिए आप उड़ीसा में जाओ जगन्नाथपुरी में, वहाँ पर लिंगराज है, पृथ्वी का सबसे बड़े शिवलिंग है। इतने बड़े शिवलिंग आप पृथ्वी में कहीं नहीं देखोगे, इतने बड़े शिवलिंग है पृथ्वी में कहीं नहीं, इसलिए लिंगराज है। और एक लिंग में हरिहर दोनों उसमें, गंगा जमुना दोनों धार एक लिंग में बह रहा है, ये पृथ्वी में कहीं नहीं। और वहीं पर एक शिवलिंग है, एक शिवलिंग में करोड़ों शिवलिंग, ये पृथ्वी में कहीं नहीं, करोड़ों शिवलिंग है, इतने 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 होकर एक शिवलिंग करोड़ों शिवलिंग है। इसलिए हम लोग कहीं शंकर जी का डायरेक्ट प्रसाद नहीं पाते हैं, लेकिन केवल वही पाते हैं। बोले क्यों, बोले पहले वो भोग लगता है जगन्नाथ जी को, भगवान कृष्ण को पहले भोग लगेगा, फिर वो प्रसाद आता है शंकर जी को पास में। कि जब कोई चीज पहले भगवान को भोग लगे, देवी हो नहीं तो शंकर जी को भोग लगता है, वो प्रसाद का और ज्यादा महिमा, इसलिए उसका नाम महा महा प्रसाद, प्रसाद नहीं। जब कृष्ण को भोग लगे प्रसाद, जब वही चीज भगवान किसी भक्तों को भोग लगता है उसका महा महा प्रसाद, उसका बहुत महत्व है। वहां पर हम लोग प्रसाद पाते हैं, और जगन्नाथपुरी में पहले सर्वप्रथम प्रसाद श्री जगन्नाथ जी को भोग लगता है, फिर वो प्रसाद फिर माता देवी विमला देवी, विमला देवी की वहाँ प्रसाद लगता है, इसलिए वहाँ भी प्रसाद का नाम महा महा प्रसाद। इसलिए कोई भी चीज हो पहले किसी देवा देवी को भोग नहीं लगानी चाहिए, पहले भगवान कृष्ण को हो नहीं तो भगवान राम को हो नहीं तो नारायण, इनको भोग लगे। पर ये प्रसाद को 33 करोड़ देवता प्रभु के प्रसाद मिले तरसते, कब हम ठाकुर जी की प्रसाद हमें मिले। इसलिए शंकर जी को परे भगवान विशेष विशेष उन्होंने कृपा किए हैं। बोले श्री भोले बाबा की। इसलिए शंकर जी को अगर हम गुरु रूप में वंदना करते हैं, इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जब तुलसी कृत रामायण लिखते हैं, पहले शंकर पार्वती को गुरु रूप में वंदना करते, क्योंकि इनकी कृपा से भगवान की भक्ति प्रेम बहुत जल्दी मिलती है। इनकी कृपा नहीं होने पर कृष्ण भक्ति मिलना बहुत कठिन है, क्योंकि कृष्ण बड़े टेढ़े हैं। इसलिए शंकर जी बड़े भले बाबा है, ये गुरु जी का काम करते हैं, इनकी कृपा से जिनको भगवत प्रेम भगवत भक्ति प्राप्त होता है, देवी वैष्णवी है। इसलिए इनकी सही सही कृपा हो तो भगवान के पास में पहुँच जाते हैं। कृष्ण जब और थोड़ी से बड़े हुए, कृष्ण अभी ऐसे बड़े हो गए जो पेट की सहारा में जो चलता बच्चा, अभी घुटन पर भी चलना नहीं आता, जो पेट की सहारा में, जब बच्चा पेट की सहारा में चलने लगे, सांप जैसे चलता है, कोई चीज देखे उसको पकड़ना चाहते, कोई भी चीज देखे वो बच्चा जाकर उसको पकड़ना, कृष्ण पेट की सहारा से चल रहे। कृष्ण तो बड़े नटखट है, बड़े चंचल है, अभी सोच रहे घर से बाहर निकलूं, क्यों बड़े होकर तो मक्खन चोरी करना घर घर में, इसलिए अभी कृष्ण पहले पहले हर हर घर में गांव होता था, घर में दहली होता था, दहली जानते हो, चौकट जानते हो, घर को ठीक दरवाजा में लकड़ी का इतना ऊंचा करते थे, अंदर से कोई सांप बैंक इधर उधर कोई चीज घुस नहीं जाए। कृष्ण सोच रहे घर से बाहर निकले, अभी कृष्ण घिसरते घिसरते पैर के सहारा से
अभी चौपट गोबर में आ गए, अभी आधा शरीर बाहर और भीतर, अभी छोटे बच्चे हैं, बीच में तो चौपट ऊपर कृष्ण एकदम लटक गए, ऐसे लटक गए बाहर नहीं जा पा रहे हो, अंदर भी नहीं जा पा रहे। हाँ, फिर कन्या जोर जोर से करके रोने लग गए। मैया ने देखा क्या हो गया, घर के काम कर रहे, देखा कन्या एकदम चौकट गोबर में लटका हुआ। इतने में शंकर जी अंगिरा ऋषि को साथ में देखने के लिए आए। हाँ, नारद जी अंगिरा ऋषि को साथ में देखने के लिए आए। प्रभु क्या लीला कर रहे हैं, आकर के देखा, बोले भगवान ये क्या, ये लटकत भगवान है, ये लटक रहे हैं भगवान। विश्व ब्रह्मांड को जो भवसागर से पार कराने वाले प्रभु, अभी एक एक चौकट को प्रभु पार नहीं हो पा रहे। ये लीला देख करके शंकर नारद जी बड़े जोर जोर से ठा लगा कर हा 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 कर थोड़ी देर बाद में रोने लग गए। उनको साथ में जो अंगिरा ऋषि थे, बोले प्रभु ये क्या, पहले आप हंसे अभी रो रहे हैं, क्या हो गया। नारद जी बोले इसलिए पहले मैं हंसा हूँ, प्रभु कितने दयालु हैं, ठाकुर जी कितने कृपालु हैं, देखो जिनका नाम लेते ही जीव भवसागर से पार हो जाए, आज प्रभु एक चौपट को पार नहीं हो पा रहे, क्यों। केवल अपना भक्तों को आनंद देने के लिए प्रभु ये सब लीला कर रहे हैं, इसलिए मैं हंस रहा हूँ। भक्त लोग का कितने सौभाग्य है, भक्त लोग प्रभु की यही लीला चिंतन करते करते पूरा उसमें डूब जाते हैं, इसलिए भक्तों का सौभाग्य। भैया रो रहे थे फिर इसमें, बल्कि इसलिए मैं रो रहा था ज्ञानियों की दुर्भाग्य को देख करके। जो ज्ञानी होते हैं कहते भगवान तो निराकार है, उनका तो रूप नहीं गुण नहीं, हाँ वो तो निराकार निर्विशेष निरंजन है, वो लोग प्रभु की अपराधिक लीला को चिंता नहीं करते हैं, कहते वो दुर्भाग्य, इसलिए उनको दुर्भाग्य को देख करके मैं रो रहा था। जब कृष्ण धीरे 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 कृष्ण और थोड़ी सी कृष्ण बड़े हुए, एक दिन मैया यशोदा कृष्ण बलराम को सुंदर उन्होंने श्रृंगार किया, श्रृंगार करके बोले देखो दोनों भैया खेलो, घर का काम में कर रहे हैं। कृष्ण सोच रहे हैं जब जब हमारा ऊपर में कोई विपत्ति आ जाए, भैया क्या करती हैं, ये गोबर और गो पुत्र और गो रज से हम दोनों भैया को ये श्रृंगार करती हैं, अभिषेक करती हैं। बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, बोले श्री गिरिराज महाराज की। अभी कृष्ण सोच रहे हैं ये क्यों ये सब करती हैं, ये गोबर गो रज में क्या, गोमूत्र में क्या शक्ति है। बोले भैया कृष्ण बोले दाऊ भैया चलो आज हम स्वयं अपना शरीर से कीचड़ हम ब्रज रज गोमूत्र और गोबर को शरीर में लगाए। दोनों भैया तो गैया वहां पर बंधे हुए थे, सीधा उसके अंदर में गए, जितने गोबर गोमूत्र ब्रज रज था सारा शरीर को दोनों भाई पोत दिए, सारा शरीर में लगा करके बस दोनों भाई ऐसे बैठे हुए। भैया ने देखा भैया दोनों दुष्ट गए कहाँ, ये नटखट गए का। बोले कन्हुआ बलुआ, ये उनका बचपन का प्यार का नाम है, कृष्ण बलराम तो है ये, जिसे बचपन में बच्चों को बुलाते हैं ना, इसलिए कन्हुआ बलुआ तुम दोनों भैया कहाँ हो, आवाज आई। बोले भैया हम यहाँ है। बोले वहाँ क्या कर रहे हो। वहाँ जा करके देखा दोनों भैया सारा शरीर में कीचड़ से लथपथ हुए, गोबर गोमूत्र से। भैया को तो बड़ा क्रोध आ गया, बोले अभी अभी मैंने तुम लोग दोनों को श्रृंगार किया इतने सुंदर, और अभी अभी सारे श्रृंगार को बिगाड़ दिया। मैया तो क्या की, कृष्ण बलराम दोनों भैया को कान को पकड़ ली। हाँ बोले क्यों रे, लगता है तुम दोनों, बोले तुम सुकर हसी गत पुतना रे, हे पुतना के शत्रु तुम सुकर हसी, क्या तुम दोनों स्वर थे, ये स्वर का काम है कीचड़ में लोट पोट करना, कीचड़ ये स्वर का काम, क्या तुम दोनों स्वर थे। कृष्ण तो ऐसे सिर पहला कहते मैं तो स्वर ही था, भगवान कब स्वर थे। बोले सत्य युग में भगवान बराह अवतार स्वर अवतार, हाँ भगवान सत्य युग में बराह अवतार लिया था। बोले भैया मैं तो पहले स्वर ही था, भैया मुझे पता चल गया। इसलिए कृष्ण बलराम फिर मैया ने फिर दोनों भाई को लाए, फिर अच्छे तरह से स्नान कराए, स्नान करा के फिर दोनों भाई को श्रृंगार किया। देखो ये जो गोरज है और ये जो गोमूत्र जो गोबर, ये भगवान कृष्ण बलराम स्वयं अपना शरीर में लगाते हैं, इसलिए अभी ये चीज साइंटिस्ट लोग अभी वो जो गोबर और जो गोमूत्र है बोले इसमें इतने शक्ति क्या है। जब ब्रह्मा जी उन्होंने ये गया को उन्होंने सब सृष्टि किया, ऐसे के प्राणी सृष्टि किया,
एक श्लोक है, उस श्लोक में बताया गैया का कौन सा स्थान में कौन कौन देवता विद्यमान है। 33 करोड़ जो देवता ये गैया के अंदर में विद्यमान, उनको एक एक लोक को भी नहीं बताया, एक एक देवता विद्यमान है। उन्होंने 33 करोड़ देवता को उन्होंने स्थान दिया। जब स्थान दिया उसी समय लक्ष्मी सरस्वती नहीं थे, उनको पता चला पितामह ब्रह्मा जी एक अद्भुत उन्होंने प्राणी सृष्टि किया जिसका नाम गो माता है, और 33 करोड़ देवता को वहां पर उन्होंने स्थान दिया। लक्ष्मी पार्वती दोनों आए, लक्ष्मी और सरस्वती, पितामह ब्रह्मा जी से बोले हमको पता ही नहीं चला आप ये गैया गो माता को सृष्टि किया, हाँ इसलिए हम दोनों को कहीं स्थान दे दो। बोले भैया कोई स्थान नहीं तुम्हारा, सारे जगह भर्ती हो गया, 33 करोड़ देवता सब जगह में बैठ गया। बोले भैया देखो तो कहीं ना कहीं थोड़ा जगह होगा। बोले जगह तो है लेकिन बड़ा गंदा जगह पर जगह है। बोले पैसा पाइखाना, इसलिए जहाँ पर मल मूत्र त्याग करते हैं जिसका शरीर का सबसे गंदा स्थान जो माना गया है, कहते वहां स्थान है। बोले कम से कम वही स्थान दे दो। देखो ये लक्ष्मी सरस्वती उनको मल मूत्र ये दोनों स्थान में बैठे, इसलिए दो चीज को बड़े पवित्र, भगवान को भी सुबह स्नान कराया जाता। अभी साइंटिस्ट लोग रिसर्च करके इतने मेडिसिन निकाल रहे हैं कि ऐसे कोई बीमारी नहीं जो ये गोमूत्र से जीव को सही नहीं कर सकता, ये गोबर से सही नहीं होता है। हाँ? और ये गोबर को द्वारा जो हाँ जो पेड़ पौधा होता है जिसमें फसल होता है वो सबसे उत्कृष्ट माना गया है, उत्कृष्ट माना गया। अगर दो चार गैया को अगर सही सही कोई पालन करे, कहते गैया की सेवा से हमारे एक ब्रह्मचारी था रूप सनातन मठ में, उसको स्वास्थ्य का बीमारी हो गया, कहीं उनको सही नहीं हुआ। लेकिन हमारे दुर्वासा मंत्र में जब हमारा वहाँ गौशाला खोले, उन्होंने जाकर को ब्रह्मचारी सेवा किया, अपने आप स्वास्थ्य का बीमारी सही हो गया। इतने शक्ति है गोमूत्र गोबर में, इसलिए इसलिए गो माता 33 करोड़ देवता की वहाँ मान्यता है। इसलिए भगवान स्वयं कृष्ण बलराम स्वयं गोमूत्र गोबर से स्वयं भगवान अपना शरीर को उन्होंने अभिषेक किया है। बोले श्री गिरिराज महाराज की जय। हाँ गिरिराज जी कथा सुन लेते हैं। कहते श्रीमद् भागवत ग्रंथ में ये गिरिराज गोवर्धन की जो पूजा है इसका एक विशेष महत्व है। कहते पूजा को किसने करवाया, स्वयं भगवान। दूसरे दूसरे कोई पूजा होगा, कोई दूसरे दूसरे किया होगा, लेकिन कृष्ण स्वयं ये गिरिराज गोवर्धन पूजा का प्रारंभ कृष्ण स्वयं किया। हाँ बोले गिरिराज गोवर्धन है को ये आए कहाँ से। कहते गर्ग संहिता में बताए एक दिन गोलोक वृंदावन में श्री प्रिया प्रियतम दोनों बैठे हुए और सोच रहे हैं ऐसे एक सुंदर स्थान हो जो पृथ्वी का सबसे सुंदर हो, जहां पर हर तरह का वृक्ष फल फूल हर तरह का झरना सुंदर तालाब कुंज सब कुछ एक साथ में हो, और एक साथ में जहां पर 6 ऋतु जहां पर प्रवाहित हो। हाँ इतने में कभी श्रीमती राधा रानी कृष्ण सेवा के लिए कभी गिरिराज गोवर्धन को राधा रानी अपना हृदय से प्रकट किए, इसलिए बोले प्रकृत है मनसा जात। ये राधा रानी के हृदय से ये गिरिराज गोवर्धन स्वयं प्रकट हुए। बोले श्री गिरिराज महाराज की जय। ये आगे भविष्य पुराण में आता है, बोले कृष्ण का नेत्र कमल से ये गिरिराज गोवर्धन को कृष्ण प्रकट करते हैं। बोले ये गिरिराज का स्वरूप क्या है, गिरिराज है कौन। बोले भैया कोई पहाड़ नहीं। हाँ बोले एक समय ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों कठोर तपस्या करती हैं भगवान राधा कृष्ण की, जब संतुष्ट हुए बोले वर मांगो, देखो ये ब्रज कितने महिमा। बोले हे प्रभु भगवान, बोले यहाँ पर कोई मेरे भक्त रूप ले लो, कोई दूसरे दूसरे कोई। हाँ कोई बोले नहीं प्रभु हम इतने सौभाग्य नहीं। बोले किस रूप में। बोले अगर ब्रज में अगर हम पहाड़ बन करके जन्म हो जाए हमारे ऊपर अगर आपके लीला हो तो अपना जीवन को धन्य समझेंगे। इसलिए तब भगवान तथास्तु बोले स्वयं शंकर जी जो नंदीश्वर महादेव है, जो नंद धाम है वो नंद धाम नहीं स्वयं शंकर जी है, जो बरसाना है वो बरसाना नहीं वो स्वयं ब्रह्माचल पर्वत है, स्वयं ब्रह्मा जी है। आप लोग जो जो लोग गए तो सीढ़ी को पार करके सीधा हाथ में देखोगे ब्रह्मा जी का तपस्या के लिए। बोले गिरिराज गोवर्धन क्या है, बोले गिरिराज गोवर्धन ये स्वयं भगवान विष्णु है। हाँ इसलिए उनका एक स्वरूप है। कहते इनका दूसरा स्वरूप क्या है,
कहते हैं का दूसरा स्वरूप है ये स्वयं कृष्ण है। इसलिए श्री महाप्रभु श्री रघुनाथ दास गोस्वामी को दो चीज दिया, एक गिरिराज शिला और एक गुंजामाला। महाप्रभु बोले रघुनाथ ये गिरिराज नहीं ये कृष्ण है, ये गुंजामाला नहीं ये राधा रानी। इसलिए कृष्ण तो एक स्वरूप में स्वयं पूजा की और दूसरे स्वरूप में उन्होंने पूजा को ग्रहण किया। इसलिए ये गिरिराज गोवर्धन साक्षात भगवत स्वरूप है। इसलिए अब गिरिराज गोवर्धन का कोई भी एक शिला उठा, कोई भी एक पत्थर के टुकड़े उठा, वहां से आप देखो किसी ना किस रूप में आप देखोगे कहीं भगवान का चरण का चिन्ह होगा, नहीं तो राम का चिन्ह, नहीं तो कृष्ण का चिन्ह, नहीं तो वहां से नरसिंह देव का, नहीं तो वहां में कहीं गोपाल का, कहीं श्रीनाथ जी का, कोई भी एक शिला उठाकर गिरिराज के देखो किसी ना किस रूप में भगवान की कोई चिन्ह देखने को मिलेगा। इसलिए गर्ग संहिता में आता है एक समय एक ब्राह्मण को जा रहा था, इतने में हठात एक दैत्य ने उसको खाने के लिए पीछा किया। जब खाने के लिए पीछा किया वो डरते हुए भाग रहा था, इतने में उसने किया क्या, गिरिराज की शिला उठाया, उसको पता नहीं था ये क्या है, उठाया गिरिराज शिला और दैत्य को मार, मारते ही वो दैत्य को शरीर में लगते ही जब वो दैत्य शरीर तो छूट गया, सुंदर देवता रूप में प्रकट हो गया। इसलिए केवल उसका स्पर्श मात्र से ही वो देव अपना सारे पाप उसको नष्ट हो गया। इसलिए ये गिरिराज जो गोवर्धन है इसका विशेष विशेष महत्व है। कहते हैं का तीसरा स्वरूप किया है, तब श्री राधा रानी वेणु गीत में राधा रानी बोल रही है, बोले कब ये श्लोक को बोले राधा रानी बोल रही है, अगर धन्य हो तो ये वृंदावन की हिरणिया है। देखो कृष्ण जब बंसरी बजाते हैं ये हिरणिया हाँ कैसे पति पीछे पीछे पत्नियां आगे आगे आकर के नेत्र को द्वारा भगवान की आरत उतार। अगर वृंदावन में अगर कोई धन्य है तो मेघ है, कृष्ण जब गोचारण करने जाते हैं देखो ये मेघ प्रभु को छाया करते करते जा रहे हैं और रिमझिम रिमझिम बारिश बरसाता है, इनका जीवन धन्य है। अगर वृंदावन में कोई धन्य है वृंदावन में कहते ये वृंदावन में जो पशु जो पक्षियां हैं जो तोते हैं कृष्ण जब बंसी ध्वनि करते हैं ये तो एकदम मुनि बन करके तन्मय होकर सुनती रहती है। अगर कोई धन्य है तो वृंदावन में ये सब के सब पशु पक्षी धन्य है। इसलिए राधा रानी एक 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 करके सबकी महिमा बता रही है। अभी राधा रानी सो रहे हैं अगर तो सबके धन्य लेकिन केवल हम ही अधन्य है हाँ? लेकिन ये सबके सब कृष्ण सेवा कर रहे हैं लेकिन अभी हमें कैसे कृष्ण सेवा मिलेगी। तब राधा रानी ये श्लोक कहते हैं बोले हंताय अद्रिय बला हरिदास वर्ज्य जत राम कृष्ण चरण स्पर्शम प्रमोद। बोले भैया जब तक किसी साधु कृपा नहीं हो बोले महत कृपा बिना कौन कर्म भक्ति नहीं कृष्ण भक्ति गुरे रहो संसार नायक है। जब तक किसी महान पुरुष की कृपा नहीं हो साधु का कृपा नहीं हो भगवत भक्त नहीं मिलता है। बोले जगत में सबसे बड़े साधु कौन है बोले हंताय अद्रि अबला हरिदास वर्ज्य। बोले जो गिरिराज गोवर्धन है ये सबसे बड़े साधु है हाँ? इसलिए बोले भगवान के तीन दास है, पहला दास है श्री युधिष्ठिर महाराज, दूसरा जो दास है कहते श्री उद्धव जी और सबसे जो बड़े दास हरिदास वर्ज्य बोले श्री गिरिराज गोवर्धन। बोले क्यों सबसे बड़े दास उनका नाम क्या गोवर्धन, गो मतलब पेड़, गो मतलब गैया, गो मतलब गो, गो मतलब हाँ पृथ्वी हाँ। इसलिए वर्धन मतलब सबको जो सेवा करे, इसलिए गो मतलब होता है इंद्रियां, जो कृष्ण की इंद्रियों को जो वर्धन मतलब जो सेवा करते हैं। बोले कैसे बोले कृष्ण गैया कहाँ चराने जाते हैं गिरिराज, गैया वहीं से घास खाते दूध देते हैं, दूध से ही सब कुछ दही हाँ मक्खन जो कुछ बनता है दूध से बनता है। इसलिए कृष्ण जब गोवर्धन में जाते हैं शहद कहाँ खाते हैं, सुंदर सुंदर मधुमक्खी छत्ता वहीं से खाते हैं, बड़े सुंदर सुंदर गहने हैं उसका जूस, उसका जूस पीते हैं हाँ, वहाँ पर सुंदर सुंदर फल है कृष्ण उसी फल खाते हैं, सुंदर सुंदर फूल है गोपियाँ कृष्ण के लिए फूल की सज्जा पुष्पों की पूजा सजाती हैं, पानी कहाँ पीते जो उसमें सुंदर झरना बह रही पानी वहीं पीते हैं, स्नान कहाँ करते बोले राधा पुत्र श्याम पुत्र कृष्ण जल में स्नान करते हैं हाँ। इसलिए कुछ लीला कहाँ करते बोले कुंज में लीला करते हैं। इसलिए कृष्ण को हर तरह से सिंहासन बना करके जैसे कोई आने पर जैसे कृष्ण को षोड़श उपचार द्वारा हम पूजा करते हैं ये गिरिराज उसी तरह
16 उपचार को द्वारा भगवान कृष्ण की ये गिरिराज सेवा करते, इसलिए इनका नाम गोवर्धन है। बोले श्री गिरिराज महाराज की, इसलिए इनका नाम क्या? बोले गिरिराज महाराज है। गिरिराज मतलब क्या? बोले गिरि मतलब पर्वत, राजा मतलब सारे पर्वत में जो सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि हर पर्वत का एक एक रूप है। लेकिन गिरिराज गोवर्धन का कौन रूप? कृष्ण स्वयं, इसलिए इस गिरि में सबसे बड़े हैं। हम कहते एवरेस्ट वा हिमालय सबसे ऊंचा, कहते नहीं, पहले गिरिराज गोवर्धन इतनी लंबाई था जो सोच नहीं सकते। लेकिन उल्लास्त ऋषि के अभिशाप से धीरे धीरे गिरिराज नीचे जाते रहे, इसलिए कभी गिरिराज जी की बहुत बहुत स्वरूप है। बोले गिरिराज गोवर्धन, गुरु जी कहते हैं गिरिराज गोवर्धन की इतने महिमा है, कहते अगर कुछ मांगना तो गिरिराज से मांगो। इनका एक नाम है सर्व अभिष्ट प्रदाता, मतलब जो कुछ आप मांगोगे गिरिराज सो दे देंगे। इसलिए गुरु जी कहते हैं आपको कितना तला मकान चाहिए? बोले गिरिराज के पास में जाओ ना, आप देखे होंगे कितना गिरिराज को शिला के ऊपर में सब शिला रखे हैं। जिसको जितना तला मंजिल मकान चाहिए, गिरिराज में जाओ, जितने शिला के ऊपर शिला रख दो उतना मंजिल मकान गिरिराज दे देते हैं। हाँ, बोले बेटी की शादी नहीं हो रही, बोले जाओ गोवर्धन में जाओ, बोले पेड़ में पेड़ बांध दो, गिरिराज से प्रार्थना करो, बेटी की शादी हो जाएगी। इसलिए कहते जब कोई व्यक्ति गिरिराज गोवर्धन की परिक्रमा करते हैं, बोले कृष्ण स्वयं उनको पीछे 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 कृष्ण चलते हैं। ये मन से क्या मांगेगा, इतना कष्ट करके क्यों परिक्रमा कर रहे हैं? इसलिए जो कुछ मांगते हैं गिरिराज जी सब कुछ दे देते हैं। लेकिन गुरु जी कहते भैया गिरिराज तो सब कुछ आसानी से दे देते हैं, लेकिन एक चीज मांगो ना वो सहज में नहीं देते। वो चीज तो देते हैं लेकिन विचार करते हैं, बोले क्या है? अगर प्रेम कोई मांगे, भक्ति कोई मांगे, ये चीज को बड़े सोच विचार कर देते हैं। क्यों? प्रेम भक्ति देने से ठाकुर को वशीभूत होना पड़ेगा। इसलिए अभी ये गिरिराज गोवर्धन कृष्ण क्यों ये गिरिराज गोवर्धन की पूजा की, उपासना की, ये कारण क्या है? तब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर इसका पीछे चार कारण बताए। पहला कारण बताए, उन्होंने शिक्षा दिया अगर पूजा करना मांगना तो केवल गिरिराज को पूजा करो, उनसे ही मांगो और किसको पास मत मांगा करो। हाँ, इसलिए वही सब कुछ इच्छा को वही देने वाले, वो जो चीज देंगे शाश्वत वस्तु देंगे, लेकिन दूसरे देवादेवी जो चीज देंगे बंधन का कारण बनेगा। हाँ, इसलिए मांगना तो उनसे ही मांगो, पूजा करना तो गिरिराज की पूजा करो। गिरिराज कौन? बोले स्वयं कृष्ण है। इसलिए पहला शिक्षा दिए। दूसरा शिक्षा उन्होंने किसका पूजा उन्होंने बंद कराया? बोले इंद्र का। बोले क्यों? इंद्र कौन है? बोले सारे देवता का राजा है, उनका भी पूजा उन्होंने बंद करवा दिया। कृष्ण ऐसे एक देवता हुए, इंद्र का पूजा उन्होंने बंद करके बोले भैया पूजा करो तो गिरिराज गोवर्धन की पूजा करो, मांगो तो इनसे ही मांगो। दूसरा कारण, कृष्ण कभी कभी ये ब्रजवासी गोपियों से मिलना बहुत कठिन होता था। कृष्ण सोच रहे भैया इनसे हम मिले कैसे, कठिन होता है राधा रानी गोपियों से मिलना। बोले जो भैया जब गिरिराज गोवर्धन धारण करूंगा सबको कहीं आना ही पड़ेगा, फिर तो आएंगे तो अपने आप मुझसे मिलन हो जाएगा। हाँ, ये कारण है उसका। और कारण बताए, इंद्र का अभिमान, मैं स्वर्ग का राजा, ब्रजवासी प्रजा, मैं बारी नहीं बरसाऊंगा तो मर जाएंगे भूखे। भगवान ने बोले तुमको पता नहीं ये ब्रजवासी कौन है? जिन नंद बाबा का जूती में स्वयं धारण करता हूँ, मैया मेरे कान पकड़ के उठा दिए बैठाती है, जिनकी राधा जी के चरण में प्रेम की भीख मांगता हूँ, बोले इनके चरण की एक रज में इतने शक्ति कितने स्वर्ग कितने इंद्र को प्रकट कर देंगे, तुमको पता ही नहीं कि ब्रजवासियों के अंदर में कितने शक्ति ब्रजवासी, ब्रजवासी कौन है? उसका अभिमान हो गया था। इसलिए बोले जिनके ये इंद्र पद मैंने तुमको पामन अवतार में दिया है, इंद्र पद को तुमको दिया है, उसका अभिमान देखता पूरा अभिमान कितना है, इसलिए उसका अभिमान को दूर करना चाहते हैं। इसलिए और चौथा कारण बताए भगवान क्यों गिरिराज धारण किया, सबसे जो बढ़िया कारण बताए। बोले बढ़िया कारण किया, बोले भगवान का जो सबसे श्रेष्ठ लीला है, कहते प्रभु का ये रास लीला है, प्रभु अभी रास लीला करना चाहते हैं, लेकिन रास तो अकेले कर ही नहीं सकते हैं बगैर ब्रज गोपियों से। हाँ, कहे इसलिए उन्होंने उदाहरण दिया विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर, जैसे कि हीरो जब किसी हीरोइन को आकर्षण करना चाहता है वो क्या करता है, कृष्ण हीरो है और राधा रानी हीरोइन, ब्रज गोपियां हीरोइन है। अभी कृष्ण सोच रहा है एक हीरो हीरोइनी को कैसे आकर्षण करता है, बोले ब्रज गोपी हीरोइनी इनके बगैर तो रास नहीं हो सकता है, इसलिए कैसे आकर्षण करो। उदाहरण दिया
जैसे कि हीरो वो हीरोइन को सामने उसको आकर्षण करने के लिए कुछ लोगों को इकट्ठा कर लेता है, इकट्ठा करके उसको दिखा करके उसको सामने खूब मारपीट करेगा, करके सबको परास्त कर देगा। जब वो सबको परास्त कर देगा हीरोइन किया प्रबल बना हम राम पहलवान है तो अपने आप उस समय वो आकर्षित हो जाती है। इसलिए कृष्ण ये हीरोइन ब्रज गोपियां राधा रानी इनको आकर्षण करने के लिए उन्हें दो लीला उन्होंने किया है। पहला लीला उन्होंने किया है कालियों को सिर पर उन्होंने नृत्य किया, बोले देखो भैया कोई गिलास या ऊपर नाचता है, कोई रस्सी के ऊपर नाचता, कोई तलवार ऊपर नाचता, कोई सिर पर कलश ही पर रखकर नाचता है, लेकिन अभी तक कभी देखे नहीं होंगे सांप के ऊपर कोई नाचता है। और काली के एक फण नहीं सब फण था, सब फण के ऊपर में और एक साथ में प्रभु काटना चाह रहा था भगवान, सारे फण को बचा दूंगे जो नृत्य कर रहे थे, सारे देवता आकाश मार्ग में आ गए, सबके सब वाद्य यंत्र बजा रहे हैं श्री, और कृष्ण इतने तेज प्यार चला रहे थे बाजा नहीं बजा रहे थे। इसलिए हमारे सूरदास जी बड़े सुंदर लिखे, बोले तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली, तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली, पम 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 पद पद गट पम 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 पद पद पम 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 घन भव पर पम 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 घन भव बिंग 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 बिनत करत, बिंग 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 बिनत करत नाग बधुआली, तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली, तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली, असन सन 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 कादिक सन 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 कादिक, गन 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 गंधर्व गन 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 गंधर्व गन, बम बम बलिहारी बम बम बलिहारी, तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली, तांडव गति मुंडन पर नाचत बनमाली। बोले कालिया नथन भगवान की, इसलिए भगवान ऐसे नृत्य किया, बोले बम बम बलिहारी। शंकर जी का एक नाम नटराज है, शंकर जी सोच रहे तो भैया सबसे बढ़िया नाचने वाला तो मैं हूँ, लेकिन जब प्रभु को देखा सांप को सिर पर नाच रहे हैं और ऐसे नृत्य कर रहे थे, इसलिए उनको बोले भैया कृष्ण का नाम नटवर, शंकर जी का नाम नटराज है, लेकिन नटवर मतलब नट मतलब शंकर जी, वर मतलब होता है पति, शंकर जी का भी जो पति, बोले भैया कन्या शंकर जी की पत्नी कैसे बने, बोले कृष्ण जब रास रचाए शंकर जी स्वयं गोपेश्वर बनकर प्रभु की रास दर्शन करने के लिए आते हैं। अब वृंदावन में जाओ रोज शंकर जी को शाम को गोपी वैसे बनाया जाता, ये गोपियों का पति कौन है, कन्या है। इसलिए नट का जो शंकर जी का भी जो वर है कौन है, ये कृष्ण कन्हैया। गोपियां तो देख देख करके बोले भैया हमने बड़े कलाकारों को देखा, किला से ऊपर नाचते हैं रस्सी के ऊपर, भैया सांप को सिर के ऊपर कभी नाचते हुए नहीं देखा, गोपियां तो मन प्राण चित्त को एकदम डाल दिया। बोले दूसरा कौन सा लीला की, बोलिए गिरिराज गोवर्धन धारण किया, कितना बड़ा गिरिराज गोवर्धन, बोले 7 क्रोश गए हो गिरिराज गोवर्धन में, कितने विशाल है 7 क्रोश गिरिराज, बोले पहले कितना ऊंचाई, बोले 64 मील उसका ऊंचाई थी, इतना विशाल गिरिराज गोवर्धन 7 साल का बालक 7 दिन तक और 7 क्रोश गिरिराज, 7 साल 7 क्रोश और 7 दिन तक कैसे धारण किया, नख के ऊपर अंगुल में नहीं। हम कभी कभी बोलते ना भैया ये मेरा कौन सा बड़ा भारी, मेरे लिए कौन सा बड़ी भारी बात है, तो मेरा बाम हाथ का काम है। कृष्ण बोले ये गिरिराज उठाने मेरे बाम हाथ का, बोले बाम हाथ का नहीं सबसे छोटे अंगुल का काम, बोले छोटे अंगुल नहीं, बोले उसका नख के ऊपर उठाने वाला हूँ। इसलिए उन्हें 7 दिन तक धारण किया, ब्रज गोपियां देख देख कर जैसे बच्चा एक गेंद को जैसे उछाल देता है, बोले भैया बड़ा भगवान है। इसलिए ब्रज गोपियां का जो दिल है सबके सब कृष्ण ने लूट लिया है, इसलिए भगवान ये गिरिराज धारण करते हैं। अभी एक दिन कृष्ण ने देखा मैया यशोदा रात पर लड्डू कचौड़ी मालपुआ रसगुल्ला और बढ़िया बढ़िया पिज्जा पास्ता और टफू और क्या है यहाँ, बढ़िया खाना क्या है, हाँ सोया रात भर बना रही है। इसने कृष्ण बोले
बोले मैया मैया कहाँ बात है, तुम रात भर इतना बढ़िया बढ़िया खाना बना रही हो, कल क्या मेरा जन्मतिथि? बोले नहीं तेरा जन्मतिथि नहीं। बोले क्या ताऊ भैया का जन्मतिथि? बोले नहीं। बोले हम दोनों ही तेरे प्यारे हैं, फिर इतना क्यों? बोले बाबा पास में चले जा। अभी कन्हैया बाबा को पास में आई, गोद में बैठ गए, दाढ़ी पकड़े, बोले बाबा बाबा मैया ये रात भर इतना बढ़िया बढ़िया खाना क्यों बना रही है, क्या कारण है? नंद बाबा बोले बाबा हम स्वर्ग का राजा इंद्र को पूजा करेंगे। बोले बाबा ये इंद्र कौन है? बोले बेटा हम किसान, हम कृषक, हम लोग ग्वाला है, हमारा मूल धन गावी है। ये इंद्र स्वर्ग का राजा, इसका अधीन में ये परिजन मेघ है। इंद्र आदेश देने पर वो उपयुक्त समय पर बारी बरसाता है, बारी बरसने पर घास उगता, गैया खाते दूध देते, फिर उसमें दही मक्खन मिश्रित सब उसको खाते हैं। कृष्ण ने कहा बाबा आपको पता नहीं, ये इंद्र कोई मूल देवता नहीं है, ये तो एक अधिकारी के देवता है, इसका अपना गांठ में कुछ है ही नहीं। इंद्र को प्रार्थना करो, तो इंद्र फिर भगवान से प्रार्थना करते हैं, भगवान का आदेश वो फिर इंद्र कर सकता है। इंद्र का वो कोई हाँ उसको शक्ति नहीं, इसलिए पिताजी हम लोग जो ब्रजवास कर रहे हैं इसको कृपा को द्वारा। बोले बाबा ये जो गिरिराज गोवर्धन देख रहे हो, ये गोवर्धन नहीं हमारा ब्रज का ये देवता बाबा, इनकी कृपा से हम ब्रजवास कर रहे हैं। गैया को खास कहाँ मिलता? बोले गिरिराज से। बोले फल मूल कहाँ मिलता? बोले इससे, पानी सब हमको गिरिराज गोवर्धन से मिलता है। और ये मेघ आकर के टकराता कहाँ पर? बोले गिरिराज गोवर्धन में टकराता है, फिर बारिश होती है। इसलिए पिताजी आप अगर पूजा करना तो पूजा श्री गिरिराज गोवर्धन को करो। बोले इतने दिन से पूजा कर रहे हो, गिरिराज को जो अर्पण करते हो देखा, उनको खाते हुए देखा? बोले नहीं लाला। बोले बाबा अगर ये गिरिराज गोवर्धन को पूजा करोगे आप स्वयं देखोगे, जो कुछ उनको अर्पण करोगे वो स्वयं ग्रहण करेंगे, आप जो कुछ उनसे मांगोगे आपको जी भर करके सारी इच्छा को पूरी करेंगे बाबा। इसलिए बाबा गिरिराज गोवर्धन की पूजा करो। भगवान अगर किसका बुद्धि को घुमाना चाहते घुमाना नहीं किसे, बस ऐसे उन्होंने समझाए, सारे ब्रजवासी राजी हो गए। बोले फिर तो हम गिरिराज की पूजा करेंगे। नंद बाबा बोले भैया ब्रज में ढिंडरा पिटवा दो, कल हम इंद्र पूजा नहीं हमसे गिरिराज गोवर्धन की पूजा करेंगे, ये हमें दर्शन मिले। सारे ब्रजवासी प्रसन्न हो गए और इतने तरह का चारित्र का चावल बनाए। आज कितना तरह का चावल बनाए? बोले एक तो फीकी चावल बनाए, एक मीठी चावल, एक हाँ एक नमकीन चावल, और एक में मटर पनीर डालने के चावल बनाए, हाँ पुष्पा ने बनाए मीठा चावल, हाँ इसलिए ये चार तरह का चावल बनाए। कहते कितने तरह के तो दाल बनाए, मसूर की दाल, उड़द की दाल, मूंग की दाल, छोले की दाल, अरहर की दाल, जितने तरह का दाल बना सकता और सब मिला करके दाल बना दी है। और कढ़ी, कढ़ी दो तरह का कढ़ी बनाए, एक सुहागिनी कढ़ी और एक राड कढ़ी। हाँ सुहागिनी कढ़ी जिसमें जिसमें पकौड़ा डाल कर बढ़िया बनाते हैं, हाँ और हमारे दीदी रोज बनाती है। क्या बनाती है, कौन सा पकड़ी बनती है? सुहागिनी कढ़ी, अगर राड कढ़ी मतलब बगैर पकौड़ा के जो कढ़ी बनता है, इसलिए चूरमा दाल बाटी चूरमा बनाए। चूरमा दो तरह का बनाए, एक तो रोना एक हंसना। हंसना मतलब जिसको पतले में रखते ही खेल जाए, रोना मतलब जिसे घी टपकता है। और कितने तरह का चाटनी बनाए, आम की, सौंठ की, केले की, हाँ जितने तरह का टमाटर, कितने तरह का चाटनी बनवाए और कितने तरह का रसा बनाए, मटर पनीर डाल कर, टप्पू पनीर डाल करके, और सोयाबीन पर तरह तरह का रसा बनवाए, और जितने तरह का हो सकता है पराठा बनवाए, हाँ इतने बनाए जिसका नाम पड़ गया क्या अन्नकूट। अन्नकूट का मतलब क्या? अन्न मतलब अन्न, कूट मतलब पर्वत, पर्वत आकार में 365 गांव से तीनों सामान लाए, रोटी का पर्वत, पराठा का पर्वत, लुच्ची की पर्वत, हाँ मालपुआ की पर्वत, पर्वत पर्वत आकार बन गए। कृष्ण स्वयं पंचामृत से, जैसे श्री कृष्ण को हम स्नान करा रहे थे, कृष्ण अपने हाथों से गिरिराज गोवर्धन के पुरुष सुप्त मंत्र उच्चारण करके बड़े सुंदर रूप में गिरिराज उन्होंने अभिषेक कराए, और अभिषेक करा के सुंदर स्नान कराए, गंगा पानी में स्नान कराए, पंचामृत से स्नान कराए, बड़े सुंदर उनको श्रृंगार किया, गले में फूल की माला तिलक लगाए, लगा करके जो कुछ खाना लाए तो उसमें तुलसी पत्ता डाला दिया। सब खाना यहाँ लाए कि नहीं? सब क्यों अंदर में रखे हुए खाना? सब कहाँ है सब खाने जो लाए? अंदर में रखा हुआ जो चाहे
अब लगाया नहीं अब तक, लग रहा है सबके सब ठाकुर को जो लाए ना सब ठाकुर के सामने रखना चाहिए था। इसलिए बोले श्री गिरिराज महाराज की, इसलिए उन्होंने बड़े धूमधाम से भगवान ने जो भोग लगाए सचमुच से उन्होंने इदम आसनम श्री गिरिराज आय स्वाहा इदम संगीत नैवेद्य उपकरण श्री गिरिराज आय स्वाहा बल्कि जो अर्पण किया सचमुच से गिरिराज स्वयं प्रकट हो गई। हाँ बड़े सुंदर रूप लेकर आकाश को जैसे स्पर्श कर रहे थे और जो कुछ वहां पर लाया हुआ था सबके सब गिरिराज हाथ पसार पसार करके गिरिराज सबके सब खा रहे, सबके सब खा रहे थे। हाँ मिनट में सब कुछ खाना खत्म कर दिया। बोले आनरे आनरे और लाओ और लाओ और लाओ। गिरिराज बोले भैया हम गरीब ब्रजवासी अब इतने भी संतुष्ट रहो। हाँ गिरिराज जी हाँ तालाब के तालाब पानी पी लिया भगवान को तांबूल दिया भगवान खुश हो गए। मतलब ब्रजवासियों मांगो तुम लोग क्या चाहते हो सबके सब तुम्हारी मन में जो कुछ इच्छा वो सारी इच्छा को मांग लो। जिसके मन में जो कुछ इच्छा था ब्रजवासियों ने उन्होंने मांगा मांगा तो गिरिराज गोवर्धन सबको इच्छा उन्होंने पूरी कर दिया। इसलिए आप लोगों के सामने श्री गिरिराज गोवर्धन यहाँ पर है। हाँ यहाँ पर और कृष्ण है। आप लोग मन में जो कुछ इच्छा गिरिराज से मांग लो। जब उन्होंने गिरिराज को मांगे अभी गिरिराज संतुष्ट होकर सब कुछ दे दिया। गिरिराज बोले भैया मैं भी अपना तरफ से कुछ देना चाहता हूँ। बोले दो बोले आज का दिन मेरी सेवा में जो केवल एक चावल का खिट्टा किसने भोग लगाया मैं उनको वरदान देता हूँ किसी जीवन में उनके घर में अन्न और वस्त्र की कभी अभाव नहीं होगी। ये भगवान के मुंह से निकल हुई वाणी है। एक बार कोई गिरिराज की पूजा सेवा कर दे बाहर जन्म जन्मांतर के उनको जो वस्त्र और खाने का सब गिरिराज व्यवस्था कर देते हैं। बोले श्री गिरिराज महाराज की जय जय श्री राधे। बोले श्री गिरिराज महाराज की। आप लोग सब गिरिराज का दर्शन करो। गिरिराज दर्शन देखो उस तरफ में गिरिराज जी हाँ उस तरफ में गिरिराज रखे हुए प्रभु जी। बाद में अब गिरिराज को ना यहाँ पर टोल में रख दीजिएगा। बाद में हम सब मिल करके जैसे ब्रजवासियों ने परिक्रमा की थी हम सबके सब परिक्रमा करेंगे। देखो अभी कृष्णा जब भगवान कृष्ण प्रसन्न होकर के मतलब ब्रजवासियों जो कुछ इच्छा है हाँ अब सबके सब प्रसाद पाओ। चलो जितने बड़े बूढ़े उनको बैल में बैठा गाड़ी में बैठा देते और जितने जवान हैं सबके सब उठा मृदंग और मजीरा हम सबके सब से गिरिराज गोवर्धन की हम परिक्रमा करेंगे। देखो हम तो बैठ जाएंगे शरीर में कहाँ प्रहलाद में लेकिन मन मन में गिरधारी गौड़ी मठ में गुरु जी ने मंदिर स्थापित किया गिरिराज गोवर्धन में चलो। और जो परिक्रमा हम जो आरंभ करेंगे कहाँ से बोले दान घाटी से हम ये परिक्रमा आरंभ करेंगे। ठीक है शरीर में तो यहीं पर बैठो और मन के द्वारा कहाँ पहुंचो दान घाटी गिरिराज गोवर्धन में वहीं पर पहुंच जाओ। देखो आप लोग बोलोगे भैया हम क्या मन मन में वहाँ पहुंच जाएंगे हमको परिक्रमा करने का फल मिल जाएगा। देखो श्री प्रभुपाद ब्रह्म वैवर्त पुराण से एक सुंदर कहानी बताई। आप लोग ध्यान से सुनो कितने मन मन में भी ठाकुर के लिए कुछ कर दो कैसे ठाकुर स्वीकार करते हैं। बोले एक समय कोई गरीब ब्राह्मण रोज सत्संग सुनता था उनके मन में बड़ी भावना होती थी मैं ठाकुर को सेवा करूँ लेकिन बेचारा बड़ा गरीब है। एक दिन उन्होंने कथा में सुना ठाकुर जी कह रहे हैं अगर मन मन में भी मुझे कोई कुछ दे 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 मैं उसको स्वीकार कर लेता हूँ। बड़ा खुश हो गया। उसने क्या करता है मन मन में रोज ठाकुर को वो क्या करता है मन मन में ठाकुर को अभिषेक करता है भोग लगाता है मन मन में मंदिर बनाता है मन मन में ठाकुर का श्रृंगार करता है। एक दिन सेवा करते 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 एक दिन वो इतने आविष्ट हो गया सेवा में सोचा आज सुंदर ठाकुर के लिए सुंदर बहुत बड़ा मंदिर बनाएंगे। मन मन में मंदिर बनाए सोने के सिंहासन बना दिए। बोले आज पंचामृतों को द्वारा स्नान कराएंगे पंचामृत लाए बोले गंगा पानी में नहाएंगे सोने का कलश लेकर के गंगा में गए और सुंदर पानी भर करके लाए गंगा पानी में स्नान कराया। सोचा आज ठाकुर जो खीर खिलाए बढ़िया गैया की दूध में हाँ किशमिश काजू पिस्ता डाल करके घी डाल करके मिश्री डाल करके बड़ा सुंदर उन्होंने खीर बनाए। बोले सोने के कटोरी में भोग लगाए हैं
सोने का कटोरी लाए, बोले भैया नियम है ठाकुर जी का जो भोग लगाओ एकदम गर्मी गर्मी चीज नहीं देनी चाहिए, जैसे हम कभी गर्मी चीज नहीं खा सकते, थोड़ा ठंडा होनी चाहिए। उन्होंने सोचा ये खीर गर्मी ना ठंडा, थोड़ा टेस्ट करो, उन्होंने थोड़ी सी अंगुल डाला, वो इतने आविष्ट था उसमें, वो अंगुल डाल दी और अंगुल फुफड़ा पड़ गया, जल गया अंगूर, छड़ उसको ध्यान टूट गया। बोले भैया मेरा अंगूर ये खीर में जल गया, मतलब ये खीर हो गया अपवित्र, ये ठाकुर को सेवा में नहीं लग सकता है। बेचारा बैठी बैठ कर रो रहा है, ठाकुर को सेवा नहीं कर पाए। इतने में वैकुंठ में नारायण बैठी बैठ कर हंस रहे। लक्ष्मी बोली क्या बात प्रभु हंस रहे क्यों? बोले लक्ष्मी क्या बताऊ, मेरा मरते जगत में एक भक्त है और मानस की सेवा करते करते इतने उसमें डूब गया, वो खीर में कुछ है ही नहीं लेकिन उसमें अंगूर डुबाया तो अंगूर जल गया और बैठ बैठ कर रो रहे हैं, ठाकुर को मैं भोग नहीं लगा पाया। बोले प्रभु आपके इतने बढ़िया बढ़िया सेवक रहे थे। बोले हाँ पार लक्ष्मी, बोले मेरे को ले चला दिखाने के लिए भक्तों। अरे भगवान लक्ष्मी को गरुड़ के ऊपर बैठा करके लेकर के आए और भक्तों को रोते हुए देखा और सीधा बैठा है गरुड़ के पीठ पर और सीधा उससे वैकुंठ में। देखो मन मन में भी ठाकुर के लिए कुछ करो तो ठाकुर जी उसको स्वीकार कर लेते। ठाकुर जी की सेवा की इतने महत्व है, ठाकुर जी की सेवा की। हाँ इसलिए हम शरीर से यहाँ बैठे लेकिन मन मन में कहाँ चलेंगे? गिरिराज गोवर्धन में। हाँ लगता है आप लोग सब शिष्य ज्यादा सबके सब गोवर्धन में गए हो। परिक्रमा हम दान घाट से करते हैं, दान घाट को प्रणाम करो। चलो कुछ कहे आपको पता दान घाटी है, सब मन मन में प्रणाम करो। बोले श्री दान घाटी की। दान घाट नाम क्यों पड़ा? कृष्ण जहाँ खड़े होकर के ब्रज गोपियों से दूध दही मक्खन के दान लेते थे, इसलिए उसका नाम दान घाटी। और आगे चलो दान निवर्तन कुंड, जहाँ पर यहाँ सखाओं ने लिया दान, वहाँ पर सखियों ने कृष्ण से दान लिया है, इसलिए दान निवर्तन कुंड। आगे चलो आनंद ग्राम, जहाँ पर कृष्ण बोले और लाओ और लाओ, और उसको पास में शंकरसन कुंड है, जहाँ पर श्री कृष्ण शंखचूड़ दैत्य को जहाँ पर उन्होंने वध किया। और आगे चलो आएगा गोविंद कुंड, जहाँ पर इंद्र स्वयं उसको जो पता चला कृष्ण भगवान है, उसी समय उन्होंने पंचामृतों के द्वारा उन्होंने सुरभि गावी का अनुगत्य में आकर के भगवान को अभिषेक कराया। वो अभिषेक का पानी पंचामृत कुंड श्री गोविंद कुंड, मन मन में आप लोग वहां का आचमन ले लो। बोले श्री गोविंद कुंड की जय। आगे चलो आएगा पुचरी की लौटा है, जहाँ पर हम ऐसे चलेंगे और ऐसे वापस आते हैं, हाँ लौटते हैं। पुचरी मतलब ये गिरिराज की पूछ है, हाँ एक मयूर का रूप, एक भैया के रूप है, इसलिए हम वहीं से लौट कर आएंगे। बोले श्री पुचरी के लौटा की। आगे चलो अप्सरा का नवल कुंड, जहाँ पर राधा कृष्ण तो कुंड बने हुए, जहाँ पर बासंती रास रचाए, जहाँ पर सुरभि कुंड, हाँ सुरभि कुंड के अनुगत में आए थे, वहाँ आत्मा लेने से हमारे सारे अपराध दूर हो जाता है। बोले श्री सुरभि कुंड की जय। आगे जतिपुरा है, जहाँ पर श्री माधवेंद्रपुरी भजन करके श्री गोपाल जी को वहीं से प्रकट किया था। बोले श्री जतिपुरा की। आगे चलो ये उद्धव कुंड, जहाँ पर उद्धव ब्रज गोपियों की महिमा को देख करके उनको मन में इच्छा हुई हम भी गोपी जैसी सेवा को प्राप्त करें, जहाँ पर घास बन करके जहाँ तपस्या कर रहे हैं। बोले श्री गोविंद कुंड की। आगे चलो राधा कुंड श्याम कुंड है, जहाँ पर राधा कृष्ण दोनों ही कुंड नहीं, ये कुंड रूप में राधा कृष्ण दोनों ये कुंड रूप में प्रकट हुए। पहले राधा कुंड में स्नान करो, फिर कृष्ण कुंड, फिर राधा कुंड। ऐसे क्यों? जब भी हम राधा कृष्ण दोनों को उपासना करते हैं लेकिन हम झुके हुए किसी तरह पर राधा नहीं करते, हाँ हम राधा जी के सुख में सुखी और दुख में दुखिया में, इसलिए हम राधिकार हम अनुगत्य में सेवा करने वाले हैं। बोले श्री राधा कुंड श्याम कुंड की। आगे चलो कुसुम सरोवर, यहाँ पर राधा रानी सुंदर सुंदर पुष्प चयन करके माला बना करके कृष्ण को पहनाया करती थी। आगे नारद कुंड, नारद जहाँ तपस्या किया, रत्न वेदी श्याम कलया ग्वाल पुकार लुक लुक कुंड, और आएगा मानसी गंगा। कभी ब्रजवासियों के मन में इच्छा हुई हम गंगा में नहाने जाएंगे, कृष्ण स्वयं मन से गंगा प्रकट किया, जहाँ पर सब के सब ब्रजवासी स्नान किया, चक्रेश्वर महादेव और सनातन गोस्वामी भजन को लिए। अभी पूरी हमने परिक्रमा कर लिया, अभी नियम है परिक्रमा जब समाप्त हो जाए वहाँ पर हरिदेव है। हरिदेव मतलब है वो गिरिराज का जो स्वरूप वो हरिदेव है, और उन्होंने जहाँ पर कनिष्ठ अंगुल में खड़े होकर के जहाँ गिरिराज धारण किया, नियम है जब परिक्रमा समाप्त हो जाए वहाँ उनको दर्शन करने चाहिए, माफी मांगनी चाहिए, हे प्रभु परिक्रमा करते हुए अगर कोई अपराध बन गया तो हमारे अपराध को आप दूर कर दो।
इसलिए आप मानसिक रूप में अपराध उनसे माफी मांग लो। बोले श्री गिरिराज महाराज की जय। इसलिए गिरिराज से प्रार्थना करो। क्या प्रार्थना करो? हम गुरु जी के अनुगत में, वैष्णव के अनुगत में सारा जीवन ये भक्ति जगत में रहते हुए जैसे गुरु वैष्णव की अनुगत में राधा कृष्ण की सेवा हम कर सके। हाँ, इसलिए इनके चरण में यही प्रार्थना, उनकी सेवा, उनकी प्रेम की प्रार्थना करो। भक्ति मार्ग में बड़ा आपद विपत्ति है, इनकी कृपा होगा तो सब सही हो जाता है। आज हम लोग कथा को यही विश्राम देता है देते हैं। और मैंने कोशिश किया गुरु जी से जो जो कथा सुना था उसको बोलने के लिए कोशिश किया, अगर उसमें कुछ बढ़िया हो ये सब गुरु जी का आशीर्वाद। गुरुदेव तो अथाह समुद्र है। आप लोगों ने गुरु जी कथा सुनी, इनका एक आध छीटा फोटा गई हमका शरीर में लगा लगा तो है ही नहीं। हम कोशिश करते हैं एक छीटा फोटा गुरु जी का जैसे हमारा शरीर में लग जाए। तो गुरु तो गुरुदेव तो संपूर्ण समुद्र है गुरु जी। इसलिए अगर इसमें कुछ बढ़िया चीज होगा ये गुरु जी की कृपा है। अगर कहीं उल्टा पुल्टा कुछ अगर कोई कहीं बोल दिया है हमारे दोस्त है, इसलिए आप लोग मेरे ऊपर में आशीर्वाद करना, ठीक है, मुझे ऊपर कृपा करना। जैसे सारा जीवन गुरु वैष्णव का अनुगत में एक जीवन जैसे भक्ति में किसी ना किसी तरह से हमारा बीत जाए, हमारा यही इच्छा है और कोई ज्यादा कहीं इच्छा नहीं है। इसलिए आप लोग सबके सब मेरे को आशीर्वाद देना। और आप लोगों ने बड़ा प्रेम दिया है, मुझे लगता है कृषि में हम जहाँ जाते हैं विदेश में जितना प्रेम आप लोग देते हो इतना प्रेम कोई नहीं देते। हाँ, यहाँ पर गुरुदेव कहते हला नहीं होली ले आने। हाँ, आज विदेश में होली ले दिया इसलिए ये हला नहीं ये होली ले आने है। ये पवित्र भूमि है, ये होली के रसिया का लान ये है, भगवान कृष्ण की ये भूमि है। इसलिए आप लोग का दिल भी इतना प्रेम है, ठीक है। इसलिए आप लोग सभी मेरे ऊपर आशीर्वाद करना। और मेरे को आप लोगों ने बहुत पैसा खर्चा करा के, मैं तो ज़्यादा दिन रहा ही नहीं, केवल 7 दिन के लिए आया, लेकिन मेरे आने जाने के लिए आप लोगों ने बहुत बहुत उसको पीछे आप लोगों ने पैसा खर्चा किया है। हाँ, इसलिए आप लोगों ने जो पैसा खर्चा किया उसमें भगवान की जो कथा सुने, पैसा तो बहुत तरह से इधर उधर खर्चा होता है, लेकिन पैसा अगर भगवान की कथा में भगवान की भक्ति में अगर लगे तो उसी पैसा की सार्थकता, क्योंकि वो लक्ष्मी है। लक्ष्मी चाहती हम नारायण की सेवा करें, लक्ष्मी की तभी सार्थकता जब वो चीज भगवान की गुरु वैष्णव की सेवा में लगी। इसलिए हम आप लोगों के चरण में ऋणी हूँ, आप लोगों ने मुझे कथा बोलने का सुझाव दिया है। अगर आप लोग नहीं सुनते हम इसको दीवार से कोई सुना था। इसलिए प्रभुपाद कहते थे अपना शिष्यों को, भैया तुम लोग तो मेरे को विपद से उद्धार करने वाले, अगर तुम लोग नहीं हो तो कथा हम किसको सुनाते, तुम लोग हो तो तभी मैंने हमने कथा सुना। इसलिए आप लोग मुझे कथा बोलने के लिए सुजग दे करके मेरे मेरे को कृतज्ञ किए हो, इसलिए मैं आप लोग का चरण में ऋणी हूँ। हाँ, अगर कोई गलती वलती हो गया तो हमारा माफ़ करना। मुझे लगता है अभी अगर आप लोग हो तो कोई कुछ बोल सकते हो, कोई बोल सकते हो कि आप लोगों ने जो तरह तरह से सेवा किए हो। हाँ, इसलिए किसी ने किस रूप में यहाँ पर हर तरह से, कोई तन से, कोई मन से, कोई धन से, किसी ना किसी तरह से आप लोग सबके सब सेवा कर रहे हो। ठाकुर जी सर्वंतर जी आपको देख रहे हैं कौन किस रूप में ठाकुर जी का कितना सेवा कर रहे हैं। इसलिए कृष्ण गीता में बोले संपमपस्य धर्मस्य त्रायत महत्वया, हे अर्जुन मेरे लिए अगर थोड़ी सी कुछ कर देता है मैं उसके लिए इतना करता हूँ। और ये भागवत धर्म का तो इतने महिमा बताए, बोले श्रुतो अनुपठित ध्यात आदृत व अनुमोदित। अगर कोई भागवत कथा सुने, अगर इतना नहीं हो पढ़े, अगर इतना नहीं हो आदृत व अनुमोदित, अगर अनुमोदन कर दे भागवत कथा हो रही, भगवत कथा होनी चाहिए। अगर इतना ही अगर कोई बोल दे, बोले पापी से पापी क्यों नहीं हो, विश्व द्रोह क्यों नहीं किया हो, हैं, कहते उसी समय सारे पाप से मुक्त होकर के भगवत धर्म को, भगवत धाम को प्राप्त करता है। इतने ये भागवत धर्म की इतने महिमा, इतने महिमा है। इसलिए आप लोगों ने हर तरह से आप लोगों ने मदद किया है। भगवान आप लोगों पर गुरुदेव कृपा करे, आप लोग दिन प्रतिदिन फलते फूलते रहे और भक्त में बढ़ते रहे और कोशिश कर रहे हैं। भक्त लोग हम देख कर तो बड़े खुशी होंगे, यहाँ के भक्त लोग बड़े उत्साही है, सबके सब यहाँ पर मिलजुल करके सबके सब हर तरह से सबके सब बड़े उत्साह से कीर्तन हरि कथा सबके सब उत्साह से
मैं तो गया इधर उधर, लेकिन लोगों के इतने उत्साह, लोगों अंदर सभी अंदर में दिखता नहीं। यहाँ पर हम लोगों का पार्टी भी यहाँ पर बहुत बढ़िया है। यहाँ पर कृष्ण का पार्टी तो एक जगह पर तो कहीं एक व्यक्ति मृदंग बजाने के लिए नहीं मिलता, एक व्यक्ति कहीं मृदंग बजाने के लिए नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर तो इतने एक साथ में 6-7 मृदंग बजता है। 6-7 मृदंग बजता है, कीर्तन करने वाले इस सबके एक एक से एक कीर्तनिया है। हाँ, सबके सब एक एक से सुंदर सुंदर सबके सब कीर्तन करते हैं, इसलिए कितना नाम लोग सबका सब सबका हर तरह से आप लोग का सेवा कर रहे हो, आप लोग देख रहे हो। ठीक है, बोले श्री वृंदावन बिहारी हरि गौर ब्रह्मानंदी हरि हरि बोल, पिताई गौर ब्रह्मानंदी हरि हरि बोल। अगर कुछ बोलना बोल सकते, कीर्तन कर दो, गिरिराज कीर्तन कर दो। हाँ, अभी एक कीर्तन कर दो, उसके बाद गोवर्धन पूजा कर ले, गोवर्धन पूजा कर ले, तेरो सब संकट मिट जावे। गोवर्धन पूजा कर ले, तेरो सब संकट मिट जावे। हो गोवर्धन पूजा कर ले, तेरो सब संकट मिट जावे। गो गोवर्धन पूजा कर ले, तेरो सब संकट मिट जावे। हो तेरो सब संकट मिट जावे। हो पानिया पार पार, तेरो सब संकट मिट जावे। संकट मिट जावे। गोवर्धन पूजा कर ले, तेरो सब संकट मिट जावे। नंद बाबा भूने पूजो, सब ब्रजवासी ने पूजो। नंद बाबा भूने पूजो, सब ब्रजवासी ने सब संकट मिट जावे। जहाँ रास गजो बनवारी, सखियन संग राधा प्यारी। जहाँ रास गजो बनवारी, सखियन संग राधा प्यारी। जहाँ रास गजो बनवारी, सखियन संग राधा प्यारी। जहाँ रास गजो Yeah.
मैं तो संतन
हो सजी माओ मेरी वीर हो नहीं माने मेरे मनवा मन बसन कन्यो सजी माओ मेरी वीर नहीं माने मेरे मनवा मानसी गंगा नहाओ मेरे वीर नहीं माने मेरो मनवा मानसी गंगा नहाओ मेरे वीर नहीं माने मेरो मनवा नहीं माने मेरो मनवा आगा आगा नहीं माने मेरो मनवा Yeah.
गिरिगा जय जय गिरिगा Yeah.
Gracias.